Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome, ladies and gentlemen, to this webinar on educational opportunities for Pakistani students in Canada. We have a number of experts as panelists. I shall introduce each of them at the time of giving them floor. Canadian education system has certain advantages, which include the high quality of education, open and welcoming Canadian society, and permission for students to work part-time. The objective of this webinar is to create awareness among Pakistani students and parents of the benefits of Canadian education. Due to a variety of factors like high tuition fee, COVID-19, visa processing time, and the lack of awareness among Pakistani applicants about the Canadian education system, the number of Pakistani students in Canada has not increased in the last few years. Before initiating the discussion, I want to clarify that the focus of today's program is on education and not immigration. We are not here to give immigration-related advice. Educational linkages is an important area of diplomatic activity, and we should hold this discussion in this perspective. Similarly, we are not here to discuss the number of students of other countries. Because our target audience is वो पाकिस्तानी तालिब इल्म और उनके वालदैन हैं दूसरे स्टेक होल्डर्स के साथ साथ इसलिए उर्दू और अंग्रेजी दोनों जुबानों में से जिसमें आप लोग कंफर्टेबल फील करें आप हिस्सा लें मैं डिटेल डिस्कशन जो है वो पैनलिस्ट पर छोड़ूंगा और अब प्रोग्राम का आगाज करता हूं हमारे पास काफी सारे पैनलिस्ट हैं आज तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा सारे पैनलिस्ट को कि वो अपनी प्रेजेंटेशन जो है 6 to 8 minutes तक महदूद रखें सबसे पहले चूंकि जो हमें पाकिस्तान से ज्वाइन कर रहे हैं पैनलिस्ट उन्हें हमें अप्रिशिएट करना है कि वो अपना डिनर का टाइम जो है वो हमें दे रहे हैं तो हम उन्हीं से ही शुरू करेंगे कि वो उसके बाद अगर चूंकि हमारा प्रोग्राम जो है वो 90 minutes तक जारी रहने का इम्कान है तो सबसे पहले मैं फ्लोर दूंगा डॉक्टर मोहम्मद अली सईद साहब को Dr. Muhammad Ali Said is principal Behria Business School in Behria University, Islamabad. He did his PhD in economics and MSc International Economics and Public Policy from UK. He has a rich experience as an academic with a long list of publications. One of his latest publications is relevant to our topic of today. In 2021, he published a paper titled Management of Social Media Marketing by Higher Education Institutes. Over to you, Dr. Muhammad Ali Said. Thank you very much. Thank you. And first of all, I'd like to appreciate your good office in holding this webinar. I think it's a very key subject of Pakistani students going and traveling abroad, especially to Canada. Canada, I feel, holds a very special position in higher education because if you look at the universities around the world, it's the universities in North America which are at the top of the rankings and top of producing new knowledge. There are universities in Europe, there are universities in Australia, New Zealand, even in Turkey, China. We see a lot of higher educational institutions coming. But I personally think North America, because of the creation of new knowledge and new technologies, North America still remains the top of the ladder in terms of higher education institutions. And one thing that I would like to start the discussion and, you know, the debate is that if I compare myself, I've been to 3 UK universities, Cardiff for my master's, PhD, Leicester, and then postdoc in Brunel. One of the things that the UK universities have done is they have built a lot of partnership with local universities. And I think this remains one of the biggest obstacles in terms of the students traveling from Pakistan to Canada, if you compare it to UK or to other countries, what UK has done is these universities, they have spent their time, their academicians have flown to Pakistan, and they have directly made MOU, they have offered research grants, they have offered research partnerships, they have offered to set up laboratories in Pakistan, whereby they have built such a good relationship with these universities. But once this relationship has been built with universities at the level of faculty, and then with those relationships with the faculty doing research,
with their partner UK institutions, naturally when they are in the classroom, they are always talking about the UK experience, not the UK university. I know so many, I have around 110 faculty members in my business school, and 80% of them who are foreign educated have come from UK. So, you know, in the class, naturally, they are discussing their experience of academic life in the UK. They are discussing the experience they have had non-academically as well, because the students these days, the students especially that we have in our Berea University and other universities where upper middle class or upper class studies, they're not just looking at the academic experience. They also want to travel abroad for the non-academic experience as well, in terms of some job opportunities and just living the life in a Western country. So I think, so one thing that we must start doing, and maybe the good officers of the Council General can help, is that we need to provide confidence to Canadian universities that in Pakistan, there is a lot of good teaching and research going on. So they need to trust us and build some partnership. And these partnerships, once they are dealt at the level of the institution, they'll be stronger. If these partnerships are just built with the agents, like for example, there are some educational agents as well. I don't want to kind of, you know, kam nahi samajhta, wo bhi achha kaam kar rahe hain. They also help students to apply for Canadian visas and you know, they sort out their travel plans as well. But I'm just saying, Canadian university can have agents on board which can help them to recruit students. It's very important that the Canadian universities recognize the good things that are happening in Pakistan. For example, we have LUMS, we have IBA Karachi, we have King Edward Medical College. You know, we have one of the top, we have, if you look at the business side, if you look at the medical side, you look at the engineering side, we have GIK. So we have very good teaching going on. We have very good research going on in Pakistan. And I think once these Canadian universities, especially at the academic level, once they give importance to Pakistan, I'm not saying they should start traveling to Pakistan, but, you know, because of COVID, we have had such good, you know, teaching experience through Zoom and MS Teams. So I think to start with, if we can start, you know, talking to these academicians in Canada and telling them what good things we are doing. And once the faculty starts doing their collaborative research with faculty in Canada, I think that will bring confidence in our universities. It will also, once these Canadian universities find out the intellectual level of our faculty and the intellectual of our universities, then our Pakistani students will also stand a better chance of admission in Canadian universities. So this partnership will help more students to get admission in the Canadian universities, and then the interest in Canada will improve. For example, initially you said we should not mention other countries, but one stat I can mention you is that in the fall 21, 9,500 Pakistani students went United Kingdom for higher education, where the number of universities is smaller and if you compare it to Canada. So I think there's a great potential in terms of research, in terms of student recruitment. It's just that the Canadian universities just need to provide us with some more trust and credibility. So I think that's from where I would like to start. And the other thing is in terms of the visa procedure, I think that's something that I was talking to Salma Zayed the other day as well. For example, the point-based system that the United Kingdom has done, where the students exactly know, you know, the amount of money they need to have in the bank account, the fee that they need to transfer, you know, this that system which is comparable to the Canada direct stream as well. But in terms of the success rate and the ratio, the students that apply on the point-based system to the United Kingdom, the visa positivity rate is close to 100%.
But that's not the same in terms of the direct stream in Canada. So some of the students that, you know, for example, as head of the business school, students come and take my advice. And I've told them that the MBA, if you want to do an MBA, the best place is North America because of the, not just the academic rigor, but the placement opportunity that they give you in between. Because an MBA is all applied. MBA is a different program. The laboratory of the MBA is the industry. So in terms of an MBA from North America, from a Canadian university or a US university, is far superior than an MBA from any other country or the university. So, and some of these students who applied through the direct stream and, you know, did all the, they ticked all the boxes, even then their visa success rate was not that much. So I would say that bigger partnership with Canadian universities and a little bit of softer side from the Canadian immigration people and the Canadian visa people, that these Pakistani genuine students, you know, who have good degrees from Pakistan, who are going to good universities in Canada, they also get a favorable response from the visa office. So this is my starting points, and I would love to hear the other panelists, and maybe I can, you know, give in my feedback once I hear all of them. So once more, thank you very much for inviting me to the webinar. Thank you. Thank you. Dr. Mohammad Ali Saeed Saab ne bahut relevant guftgu ki, particularly educational linkages pe. Hum is pe koshish kar rahe hain. Recently, humne Brock University ka ek Karachi mein ek university ke saath MOU karwaya hai, jisme two year linkage tha ki 2 saal aap Pakistan mein pad lein aur 2 saal aap Canada mein bhi pad sakte hain. Us pe kuch HEC ke rules ke bhi issues hain. और वो पाकिस्तान बेस्ड यूनिवर्सिटीज को उनको एचईसी के साथ हैंडल करने, और दूसरी बात जो उन्होंने की के अगर आप एमबीए करना चाहते हैं तो आप नॉर्थ अमेरिका तशरीफ ले आएं, क्योंकि यहाँ पे जो मार्केट इतनी बड़ी है वो आपके इस्तेमाल हो सकती है लैब के तौर पे. और भी बहुत सारी अच्छी बातें, लेकिन इससे पहले कि डॉक्टर रेहान सादिक जो के ब्रिटिश कोलंबिया से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत अर्ली मॉर्निंग है वहां पे, तो हम और उन्हें कहीं जाना भी है. उन्होंने स्पेशली कहा था कि उन्हें जल्द फ्लोर दिया जाए, चूंकि ही हैज सम मीटिंग. तो आई इनवाइट डॉक्टर रेहान सादिक नाउ टू एक्सप्रेस हिज व्यूज. इट इज too early in British Columbia. He is Executive Associate Dean in the School of Engineering of University of British Columbia. He is also co-director of Digital Learning Factory Initiative. He is a prolific writer and author of more than 600 peer-reviewed journal and conference articles. Prior to his completion of PhD from Canada, he studied in University of Engineering and Technology, Lahore. So he understands Pakistan's education system very well. Over to Dr. Rehan Saab. बहुत शुक्रिया जी हमीद साहब. सो थैंक यू वेरी मच फॉर प्रोवाइडिंग दिस अपॉर्चुनिटी. मेरी कोशिश होगी कि मैं उर्दू में बात करूं, लेकिन वो ब्रेन ज़रा डिफरेंट तरीके से काम करता है, एकदम स्टार्ट स्पीकिंग इन इंग्लिश. तो कुछ पॉइंट्स हैं मेरा ख्याल है जो कि जिस किस्म की ऑडियंस है और जिस किस्म के क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ, तो मेरा फोकस होगा दो तीन चीज़ों पर. मेरे ज़ाती तौर पर मेरा जो इतना एक्सपीरियंस है कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ में, मैं पिछले 13 सालों से यहाँ पढ़ा रहा हूँ और एडमिनिस्ट्रेटिव रोल में भी हूँ पिछले 8-9 सालों से, और उससे पहले मैं एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है नेशनल रिसर्च काउंसिल कनाडा, उसमें मैं 7-8 साल काम किया. तो दो तीन चीज़ें मेरे बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जिस केस में मेरे वीज़ा के बारे में मेरा इतना कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैं उसके बारे में बात नहीं करूँगा. मैं बात करूँगा प्रोग्राम्स के सिलेक्शन के बारे में, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है. कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ में तकरीबन मैंने कुछ डाटा देखा है, तकरीबन 20% ऑफ द जो स्टूडेंट्स हैं वो बिजनेस के एरिया को ऑप्ट करते हैं, और पाकिस्तान से आने वाले बहुत बड़े स्टूडेंट्स का नंबर जो है ना वो प्रोफेशनल फील्ड्स का है, मेजॉरिटी ऑफ देम, और उसमें इंजीनियरिंग में सिर्फ 5% स्टूडेंट्स हैं. और उस तरह अगर आप आए तो आईटी और जो सीएस प्रोग्राम है उसमें तकरीबन 7% स्टूडेंट है. तो हमें ये देखना है कि हमारे स्टूडेंट जाते कहाँ हैं. तो मेरी गुजारिश ये होगी कि हमें ये सोचने की जरूरत, थोड़ा डाटा इकट्ठा करने की जरूरत है कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स किस यूनिवर्सिटीज में जाते हैं और किस प्रोग्राम्स को ऑप्ट करते हैं, ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है. और दूसरी चीज ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अंडरग्रेड में जो एडमिशन का प्रोसेस है
और जो ग्रेड स्टडीज में जो यहाँ पे पाकिस्तान में इसको आप पोस्ट ग्रेजुएट कहते हैं आफ्टर बैचलर डिग्री, जो ग्रेड स्टडीज में है वो बहुत डिफरेंट है. दे आर टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स. तो क्वेश्चन जो डिस्कशन होगी अगर मैं कोई बात करूंगा वो अंडर ग्रेड के हवाले से वो बड़ी डिफरेंट है जो ग्रेड स्टूडेंट्स के हवाले से है. क्योंकि अंडर ग्रेड स्टूडेंट्स का मेजोरिटी ऑफ जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी जेब से पैसे पे करते हैं यहाँ पढ़ने के लिए, जबकि ग्रेड स्टूडेंट्स का बहुत सारा है कि उनको स्कॉलरशिप मिलता है या आरएशिप मिलती है. वो एक टोटली डिफरेंट क्लास ऑफ स्टूडेंट है. तो जो कैनेडा में इस टाइम दुनिया में हाइएस्ट नंबर है पोस्ट सेकेंडरी एजुकेशन की तरफ, और पोस्ट सेकेंडरी एजुकेशन या टर्शियरी एजुकेशन कहते हैं वो 12 साल की बात या कुछ केसेस में 13 साल की एजुकेशन के बाद, उसमें कनाडा में हर दूसरा बच्चा पीएससी को ज्वाइन करता है पोस्ट सेकेंडरी एजुकेशन को. तो बहुत हाईएस्ट नंबर है यहाँ पे. या तो कॉलेज में जाएंगे या यूनिवर्सिटी में जाएंगे. कनाडा में तकरीबन 100 यूनिवर्सिटीज़ हैं जो डेजिग्नेटेड यूनिवर्सिटीज़ हैं, और तकरीबन 97 और तकरीबन 140 कॉलेजेस हैं. और बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे हैं जो डिग्री प्रोग्राम भी ऑफर करते हैं. तो अब आपको ये सोचना है कि आपने करना क्या है. पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का एक रुझान है बहुत ज़्यादा, वो है अंटेरियो. हर एक का कोई जाने वाला है टोरंटो में या इससे इर्द गिर्द, तो उनकी पहली चॉइस होती है, तो वो जगहें क्राउडेड हो जाती हैं. या दूसरी तरफ कुछ अरसे थे पिछले 10-15 सालों से अल्बर्टा की तरफ रहा है रुझान. स्लोली आप देखेंगे हर यूनिवर्सिटी में आपको नजर आते हैं पाकिस्तानी स्टूडेंट, लेकिन उनका नंबर जिस तरह हमीद साहब ने शुरू इंट्रोडक्शन में बात की थी बहुत थोड़ा नंबर है. तो एक तो ये है कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको रिसर्च करने की जरूरत है कि वो किस इंस्टीट्यूट में जाना चाहते हैं. जो क्वेश्चन आते हैं समटाइम स्टूडेंट से, कैन यू सेंड मी इन्फॉर्मेशन अबाउट दिस यूनिवर्सिटी, तो मुझे हैरत होती है कि आप पोस्ट सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड को पढ़ना चाह रहे हैं और आपको गूगल करना नहीं आ रहा कि कैसे इन्फॉर्मेशन करनी है. तो दैट इज नॉट फेयर. अगर आपने एडमिशन लेना है बाहर तो आपको प्रॉपर रिसर्च करने की जरूरत है हर स्टूडेंट को, उनके पेरेंट्स को. उसके बाद आपका राइट क्वेश्चन होना चाहिए कि मुझे इस स्पेशल चीज में किस किस्म की हेल्प हो सकती है. तो कोशिश करें अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो आप अपनी प्रॉपर रिसर्च करें कि कहाँ कहाँ क्या ऑप्शन है. कनाडा में जो ऑप्शन हैं, कनाडा बहुत बड़ा कंट्री है और कनाडा की जो फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट जो यूनिवर्सिटीज हैं उनके अंदर ट्यूशन फी और लिविंग कॉस्ट वेरी डिफरेंट है. तो अगर आप किसी को यह कहा जाए कि कनाडा की में एवरेज ट्यूशन फी $20,000 है, उसका कोई मीनिंग नहीं है. कनाडा में ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जो इंटरनेशनल स्टूडेंट की सिर्फ $7,000-$8,000 ट्यूशन फी है, और ऐसी भी यूनिवर्सिटीज हैं जिनकी 50,000-55,000 पर ईयर ट्यूशन फी है. तो इट्स ए ह्यूज वेरिएशन. तो यू नीड टू सी, इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ प्रोग्राम यू वुड लाइक टू टेक. तो आपको ये समझने की जरूरत है. तो ये है स्टूडेंट के लेवल के ऊपर कि आपको ये रिसर्च करनी है, आपने लिस्ट बनानी है. आई थिंक मैंने कुछ कमेंट्स में देखा कि टाइप्स ऑफ डिफरेंट टीयर्स की यूनिवर्सिटीज हैं. गुड थिंग इन कनाडा, कनाडा का एजुकेशन सिस्टम अगर आप यूएस से कंपैरिजन करें, यूएस की यूनिवर्सिटीज में आपको ए लेवल टू से लेके जी लेवल की यूनिवर्सिटीज हैं. कनाडा में सिर्फ ए बी सी लेवल है टेक्निकली, क्योंकि हर चीज 95% यूनिवर्सिटीज हैं वो पब्लिक ओन यूनिवर्सिटीज हैं, पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं, उनके पैसे गवर्नमेंट से आते हैं. तो एक सर्टन स्टैंडर्ड आपको कैनेडियन की मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज में मिलेगा. ये बहुत अच्छी चीज है कनाडा के अंदर. कनाडा के अंदर आपको बेसिक लेवल मिलता है वो एजुकेशन का. अगर आप प्रोफेशनल प्रोग्राम्स में आ रहे हैं, हर प्रोग्राम एक्रेडिटेड है. लेट्स से इंजीनियरिंग की आप बात कर लें तो आपको ये परेशानी नहीं होगी कि मेरा प्रोग्राम जो है एक्रेडिटेड नहीं है. तो आपको अच्छी डिग्री, अच्छी एक बेसिक लेवल की एजुकेशन मिलेगी. तो आपकी पर्सनल चॉइस है कि किस प्रोग्राम को लेना है, किस यूनिवर्सिटी में जाना है. एक बहुत ज्यादा रुझान मैंने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स में देखा है. मैंने बहुत सारे मेरे पास पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं एट ग्रेजुएट लेवल, मास्टर्स एंड पीएचडी लेवल. उनकी यही होती है कि आमतौर पे ये कोशिश होती है कि वो ये खास सिटीज में जाना है उन्होंने. और उनसे आप क्वेश्चन करते हैं, आप क्यों जी हमारी कम्युनिटी है वहाँ पे. कम्युनिटी तो आपके जाने से बनेगी ना. अगर आप जाएंगे नहीं उन जगहों पर तो कम्युनिटी कोई नहीं बनेगी वहाँ पे. तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन है कि जो आप लोगों को करना है कि चॉइसेस लेनी है कि किस जगह पे जाना है. तो ये एक मेरी होगी एक इंपॉर्टेंट चीज. दूसरी चीज में मेरा एक मशवरा होगा पाकिस्तान कॉन्सुल जनरल को कि हमारे जो एकेडमिक्स हैं, पाकिस्तानी एकेडमिक्स जो हैं कैनेडियन यूनिवर्सिटीज में, उनका एक डाटाबेस बनाने की जरूरत है. अभी जो है वो एक तो भारत नंबर है इतना थोड़ा और वो भी ऑर्गेनाइज नहीं है. बहुत थोड़े पाकिस्तानी जितने जिस लिहाज से यहाँ लोग आते हैं उस लिहाज से हमारा डेटाबेस जो है वो मेरा ख्याल है 2 दिन की जॉब है कि आप वो डेटाबेस बनाएं. आप देखें जो लोग पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं उनसे आप लोग वो डाटा इकट्ठा करके, और वो उसके अलावा ये खाली पाकिस्तानी एकेडमिक्स को आप ऑर्गेनाइज करें. और दूसरा ये है कि
आपके पास क्लियर डाटा होना चाहिए कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स किस प्रोग्राम्स में जा रहे हैं और उनको किस किस्म की गाइडेंस है। तो मेरा ख्याल है एक गाइडेंस डॉक्यूमेंट हाई लेवल का प्रिपेयर करने की जरूरत है, जो फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस होते हैं स्टूडेंट्स के, उनको आप एड्रेस करें, जिससे बहुत सारी जो है ना एम्बिग्विटीज वो खत्म हो जाती हैं कि आपने किस प्रोग्राम में कैसे जाना है। एज फार एज द रिक्वायरमेंट्स आर कंसर्न, पाकिस्तान की ज्यादातर, मेरा ज्यादा एक्सपीरियंस इंजीनियरिंग का है तो मैं उसके हवाले से बात करूंगा। हमीद साहब ने जिक्र, अभी सईद साहब ने जिक्र किया था, मोहम्मद अली सईद साहब ने, कि पाकिस्तान की बहुत सारी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके चार चार साल के ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं। हमारे स्टूडेंट की क्वालिटी का कोई इशू नहीं है, ये बात मैं आपको बताऊँ, क्वालिटी का इशू नहीं है, उनको गाइडेंस का इशू है। तो होता यह है कि वो गाइडेंस नहीं होती प्रॉपर, वो देर, मैं, आपने कहा था हमीद साहब कि आप किसी यूनिवर्सिटी, किसी और कंट्रीज का जिक्र ना करें, तो मैं जिक्र नहीं करूँगा, लेकिन बहुत सारी दूसरी कंट्रीज के जो हमारे रीजन की कंट्रीज हैं उनके स्टूडेंट्स इन जनरल मच मोर प्रिपेयर्ड हैं इस सेंस में। तो एक आर्टिफिशियल सा का कंपटीशन क्रिएट हो जाता है। अगर आप ग्रेजुएट लेवल पे आना चाह रहे हैं तो उसकी जो बॉल गेम है वो ये है कि आपको यूनिवर्सिटी से पहले रिसर्च प्रोफेसर ढूंढना है जिसके साथ आपने काम करना है। मैं प्रोफेशनल मास्टर्स डिग्री की बात नहीं कर रहा, मैं रिसर्च डिग्रीज की बात कर रहा हूँ या पीएचडी की बात कर रहा हूँ। उसका तरीका ये नहीं है कि आप खाली यूनिवर्सिटीज पर ढूंढते रहें, आप ये देखें कि किसके साथ आपने काम करना है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बिफोर यू अप्लाई इवन डोंट वेस्ट योर मनी ऑन एप्लीकेशंस, वो किसी हाथे में नहीं जाती, क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ ब्रिटिश कोलंबिया का, कि हमें लिटरली, मुझे रोज की तरफ कम से कम 10 से 15 रिक्वेस्ट आती है। आई एम श्योर कि हमारे जो मेरे अदर कलीग्स जो दूसरी यूनिवर्सिटीज में हैं उनके साथ भी यही सिलसिला होगा, इतनी ज्यादा रिक्वेस्ट है। तो आप उस कंपटीशन को डील कर रहे हैं, तो यू हैव टू हैव ए ग्रेट सीवी, आपका जीपीए बहुत अच्छा होना चाहिए। कोशिश करें, अगर आप मास्टर्स और पीएचडी प्रोग्राम देख रहे हैं, रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम देख रहे हैं, तो जो पाकिस्तान जिस यूनिवर्सिटी से आ रहे हैं, कोशिश करें आप अपने फाइनल ईयर में कुछ पब्लिश करें, उससे आपका चांसेस बढ़ जाएंगे एडमिशन के। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपकी प्रेपरेशन का हिस्सा है। पाकिस्तानी स्टूडेंट्स ज्यादातर मैंने देखा है जो ग्रेजुएट लेवल पे आते हैं, उनका सिर्फ ये होता है कि हम टॉप स्टूडेंट हैं जी। अब वो टॉप स्टूडेंट का मतलब, हर दुनिया में हजारों यूनिवर्सिटीज हैं और सबके टॉप स्टूडेंट ही अप्लाई कर रहे होते हैं। तो आप अगर आप अच्छी यूनिवर्सिटी में आना चाह रहे हैं, टॉप टियर यूनिवर्सिटी में आना चाह रहे हैं, तो बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन है। तो इसके लिए ये है कि आपको थोड़ा होमवर्क करने की जरूरत है। तो अगर आप ये काम करें तो आपके चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। जो ही आपका, स्पेशली अगर आप, मैं ग्रेजुएट लेवल पे बात कर रहा हूँ, मास्टर्स और पीएचडी स्टूडेंट में, अगर आपका सुपरवाइजर एग्री कर रहा है कि आपको आरएशिप मिलेगी, आपके वीजा के चांसेस, मेरा कोई अभी तक पाकिस्तानी स्टूडेंट का वीजा रिफ्यूज नहीं हुआ, ये मेरा पिछला 13 साल का एक्सपीरियंस और मेरे पास 15-20 मैं करा चुका हूँ, किसी का वीजा रिफ्यूज नहीं होता उस केसेस में, क्योंकि आपके पास आरएशिप होती है, आप अच्छी यूनिवर्सिटी में जा रहे होते हैं, प्रोफेसर एग्री कर रहा होता है, तो आपके चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये थोड़ी बहुत आप रिसर्च करें। आई डोंट थिंक सो, आई हैव इनफ टाइम, आई विल स्टॉप हियर। इफ देयर इज एनी क्वेश्चन, आई विल बी हैप्पी टू आंसर। थैंक यू वेरी मच। Now I invite Dr. Junaid Bhatti. He is MBBS, MSc, PhD, Senior Data Scientist with Manulife. Dr. Junaid Bhatti, are you there? Yeah. Yes, I am. So I'm just going to share my screen. Yeah, sure. Let me know if you are able to see it. Yeah. Please okay. Go ahead with your presentation. Sure. Okay. Thank you so much. So again, my introduction is that I worked several years in the public health field, but also in the education more recently. I am the senior admin officer or board member of Canadian College of Health and Pharmaceutics in Toronto. So it's a registered private career college. And over the last 6 years, I've been involved in different educational initiatives here in Canada and especially in Toronto. So today I'm just going to focus to Hoga's presentation. I can also speak Urdu a little bit. वो ये होगा कि पाकिस्तानी कैनेडियन, स्पेशली जिनके फैमिली मेम्बर्स यहाँ पे हैं और वो अपने पाकिस्तान से अपने रिश्तेदारों के जो उनके हैं उनको बुलाना चाहते हैं, या अगेन इमिग्रेशन का फोकस नहीं, उनके लिए बेहतर एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज के लिए, तो वो किस तरह ये काम कर सकते हैं। अगेन बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि आप अगर शो करें तो उससे ज़रा आसानी हो जाती है तस्वीर की सूरत में, तो इसलिए मैंने इस प्रेजेंटेशन को थोड़ा सा इस लिहाज से बनाया कि आपको आसानी और आपको समझ सकें कि कैनेडियन सिस्टम वर्क किस तरह करता है। सो तीन चीज़ें जो मैं कवर करने की कोशिश करूँगा, एक तो ये है कि पोस्ट सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन जो होते हैं वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को किस तरह डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं, टाइप्स उनकी क्या हैं, जिधर आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ये समझना काफ़ी ज़रूरी, स्पेशली पहले दो जो हमारे पैनलिस्ट हैं उन्होंने इस बात को काफ़ी हाईलाइट किया कि किस तरह डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस एग्जिस्ट करते हैं
पाकिस्तान में एडमिशन ले सकते हैं। सेकंड ये कि क्या क्या इस बैरियर्स जो एटलीस्ट मैंने देखे हैं अपनी इसमें कि वो स्टूडेंट्स पाकिस्तान से जो अप्लाई कर रहे थे उनको फेस करने पड़ते हैं, और तीसरा ये कि रिकमेंडेशंस स्पेशली वो जो पाकिस्तान कैनेडियंस यहाँ पे हैं और जो सारे प्रोसेस में हेल्प आउट करना चाहते हैं, कि जैसे हमें पता है टोरंटो में बहुत सारे लोग इसके लिए MPs और MPPs को अप्रोच करते हैं, तो वो एक्चुअली क्या कर सकते हैं जिससे इस सारे प्रोसेस में हेल्प हो सके। तो स्टार्ट करते हैं पोस्ट सेकेंडरी सिचुएशन से। सो कैनेडा में ओवरऑल पाकिस्तान से जो लोग आना चाहते हैं उनमें से 18 साल कम से कम उम्र होनी चाहिए और मिनिमम एजुकेशन 12 इयर्स होती है, लेकिन प्रेफर्ड 16 इयर्स है। आमतौर पर अगर आपने बैचलर्स किया और उसके बाद आप मास्टर्स के लिए देख रहे हैं या कोई और डिप्लोमा देखना चाह रहे हैं, तो उसके लिए सबसे बेस्ट एज है कि आप 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई करें। अगेन गोल ये होना चाहिए कि आपने पाकिस्तान के लिए एक एक स्किलफुल बंदा प्रोड्यूस करना, क्योंकि पाकिस्तान में ऑब्वियसली अपनी यूनिवर्सिटीज भी एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन यहाँ पे मकसद ये जिस तरह कैनेडियन इमिग्रेशन हुकाम इसको देखते हैं, वो इस तरह देखते हैं कि आपने आपके पास एक फैसिलिटीज़ हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, किस तरह आप इस यूनिवर्सिटीज़ को यूज़ करके और इंस्टीट्यूशंस को यूज़ करके दुनिया के अंदर एक तो कैनेडियन प्रोग्राम्स को प्रमोट कर सकते हैं, और सेकंड ये कि किस तरह कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस दुनिया में स्किलफुल स्किल लेबर को के लिए कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तीन जगह जहाँ पर आप आ सकते हैं, सबसे पहले यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिस तरह अभी जिक्र किया कि तकरीबन 100 के करीब यूनिवर्सिटीज़ हैं। उसके बाद हैं कम्युनिटी कॉलेजेस। सो कम्युनिटी कॉलेजेस जो हैं डिग्री जिस तरह अभी थोड़ी देर पहले वो डिग्री भी प्रोवाइड करते हैं, इसके अलावा भी एग्जिस्ट करते हैं। और कम्युनिटी कॉलेजेस का मकसद ये होता है कि यूनिवर्सिटीज चूंकि ग्रेजुएट प्रोग्राम स्पेशल डिग्रीज प्रोवाइड करते हैं, कम्युनिटी कॉलेजेस वोकेशनल के भी प्रोवाइड करते हैं, उनका रोल काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड होता है, कम्युनिटी कंटिन्यूइंग एजुकेशन भी करते हैं और काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सीबिलिटी ऑफर करते हैं कैनेडियन स्टूडेंट्स को कि जिस तरह वो अपना कोई भी प्रोफेशनल प्रोग्राम अटेंड करना चाहते हैं तो उसमें वो करते हैं। ये दोनों इंस्टीट्यूशंस मोस्टली यूनिवर्सिटीज और कम्युनिटी कॉलेजेस पब्लिक फंडेड होते हैं और दे आर प्रोविंशियली फंडेड, यानी हर प्रोविंस अपने जो भी इनकी यूनिवर्सिटीज होती है उनको फंड करता है। इस तरह कम्युनिटी कॉलेज जो है वो भी प्रोविंशियली फंडेड होते हैं, ऑल्सो रिसीव फेडरल फंडिंग, बट ज़्यादातर इनका कंट्रोल जो है वो प्रोविंस के बाद होते हैं। उसके बाद प्राइवेट वोकेशनल कॉलेज हैं, जिस तरह एक कॉलेज का जिससे मेरा ताल्लुक है और एक दो और को भी मैं कोलैबोरेट करता हूँ, तो ये लोग वोकेशनल कॉलेजेस होते हैं जिनको अलाउ होता है कि वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स ले सकें। इन सारे कॉलेजेस का जो नाम जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स ले सकते हैं उनको कहते हैं डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूट्स DLI। सो ये वो इंस्टीट्यूट हैं जो कि जो कैनेडियन की इमिग्रेशन हुकाम है उनके पास रजिस्टर्ड होते हैं ताकि स्टूडेंट्स ले सकें। हर कॉलेज इंटरनेशनल स्टूडेंट्स नहीं ले सकता, जो उनके पास रजिस्टर्ड होते हैं वही इन स्टूडेंट्स को ले सकते हैं और अपने पास पढ़ा सकते हैं। कुछ और चीज़ें भी हैं जो देखने के लिए जो नीचे लिखी हुई है कि यूनिवर्सिटी प्रेपरेशन प्रोग्राम्स भी हैं। कुछ हाई स्कूल जो हैं वो 18 साल का के स्टूडेंट्स को लेते हैं यूनिवर्सिटी प्रिपेयर करने के लिए। फॉर एग्जांपल अगर किसी ने यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू में दाखिला लेना हो या किसी अच्छे इंजीनियरिंग प्रोग्राम में जाना हो, तो कई वालदैन उनको एक साल पहले अपनी हाई स्कूल कम्प्लीट जैसे ए लेवल्स कम्प्लीट करने के बाद भेज देते हैं और यूनिवर्सिटी प्रोग्राम में एक साल प्रिपेयर करते हैं, कुछ यहाँ के लोकल स्कूल क्रेडिट्स लेते हैं और उसके बाद अपनी यूनिवर्सिटी की एप्लीकेशन को स्ट्रॉन्ग करते हैं। ये रूट पाकिस्तान से आने वाले में बहुत कम इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आपने किसी जगह पे अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो कि 4 इयर्स का होता है, जैसे पाकिस्तान में लोग यूनिवर्सिटी में अंडर ग्रेजुएट 4 इयर्स प्रोग्राम करते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर करना है तो उसके लिए ये भी एक रूट एग्जिस्ट करता है। और लास्टली लैंग्वेज स्कूल्स हैं, वो भी लेते हैं। ज़्यादातर लोग जो आते हैं वो चाइना या अदर कंट्रीज से आते हैं लैंग्वेज स्कूल्स के लिए, बट वो भी एक तरीकाकार है जिसमें आप यहाँ पे कर सकते हैं। कुछ लोग फ्रेंच सीखने के लिए क्वेबेक में आते हैं, क्योंकि क्वेबेक एक प्रोविंस है जो कि स्टिल अभी तक अंडर यूटिलाइज्ड है फ्रॉम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स परस्पेक्टिव, तो उसमें अगर वो लैंग्वेज सीखना चाहते हैं और उस प्रोविंस के अंदर मजीद एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं तो उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सेकेंड आते हैं बैरियर्स पे। सो इस पर हमने काफ़ी बात की है, आई थिंक रेहान साहब ने जिस तरह बात की है फाइंडिंग प्रोग्राम, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। स्टूडेंट्स के पास बिल्कुल रिसर्च करने की जो एक एक बात हमें समझनी चाहिए कि जाहिर है पाकिस्तान में रहते मुश्किल होता है थोड़ी बहुत इन चीज़ों को समझना, लेकिन आपको अपने लिए एक प्रोग्राम का इंतखाब किसी ना किसी जगह पर जाके करना होगा, आप ब्लाइंडली नहीं जा सकते। तो उसके लिए आपको समझना होगा किस तरह के प्रोग्राम्स एग्जिस्ट करते हैं। प्रोफेशनल डिग्री प्रोग्राम्स हैं, वेरी कम्पिटिटिव होते हैं। अगर आप यहाँ पे इंजीनियर बनना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं, लॉयर बनना चाहते हैं और उसके लिए आप पाकिस्तान से अगर एप्लीकेशन डालेंगे तो इट्स गोइंग टू बी क्वाइट डिफिकल्ट टू गेट इनटू दोस प्रोग्राम्स, बट वो एग्जिस्ट करते हैं। और स्टूडेंट्स अगर
डालना चाहते हैं, जिससे मैंने यूनिवर्सिटी प्रेपरेशन की एग्जाम्पल दी, तो उन प्रोग्राम्स के जाके जाके अपने आप को प्रिपेयर करके इन प्रोग्राम्स के अंदर एडमिशन अप्लाई कर सकते हैं. सम ऑफ दीज प्रोग्राम्स ऑल्सो रिक्वायर यू टू कम्प्लीट अंडर ग्रेजुएट स्टडीज हेयर इन कैनेडा. सो वो डिपेंड करता है कि कौन सा प्रोग्राम है, लेकिन आपको उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आप अच्छी तरह से समझ लेंगे, रिसर्च करेंगे, तो आपको आसान होगा. फिर यूनिवर्सिटी के अंदर कुछ प्रोग्राम्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा इन डिमांड होते हैं. अगर आप मास्टर्स और पोस्ट प्रोग्राम करना चाहते हैं और आपको लगता है कुछ प्रोग्राम्स जो सिर्फ 16 या 20 स्टूडेंट्स लेते हैं साल के अंदर, और वो जो स्पेशली जैसे एमबीए के एग्जांपल अभी हुई है, एमबीए प्रोग्राम्स में जो शुलक यॉर्क यूनिवर्सिटी का स्कूल है, स्कूल ऑफ बिजनेस है, उसके अंदर एडमिशन लेना कैनेडियन स्टूडेंट्स के लिए बहुत मुश्किल होता है, तो बाहर से वालों के लिए और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. तो कैनेडा के बिजनेस स्कूल्स आर समटाइम्स वेरी कॉम्पिटिटिव टू गेट इन. सो वो, और उसकी वजह ये कि उसके बाद उन सब लोगों को बहुत अच्छी जॉब्स मिल जाती हैं ड्यूरिंग, क्योंकि उनकी इंटर्नशिप इतनी स्ट्रांग होती है कि वो आपको जॉब्स दे देती है. तो आपको वो प्रोग्राम्स आइडेंटिफाई करने होंगे और अपने सीवी को इतना, सीवी और अदर चीज़ों को इतना स्ट्रांग बनाना होगा कि आप उसमें एडमिशन ले सकें. फिर वो प्रोग्राम्स जिनमें इंटर्नशिप्स होती हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंदर प्रोवाइड करते हैं, तो ऐसे प्रोग्राम्स को आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि अच्छा ठीक है, हम मतलब प्रोग्राम्स आइडेंटिफाई करें, इसमें हमारा क्या बेनिफिट है, किस तरह हम अपने आप को बेहतर प्रिपेयर कर सकते हैं. पाकिस्तान में बहुत सारे अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं जिनमें कोई इंटर्नशिप्स नहीं होती, तो आप थ्योरी तो पढ़ लेते हैं 4 साल में, लेकिन उसके बाद आप स्किल आपकी उस तरह डेवलप नहीं होती. तो कनाडा की इस हवाले से यूनिवर्सिटीज और कम्युनिटी कॉलेजेस और प्राइवेट कैरियर कॉलेजेस, दे हैव सम ऑफ द वेरी गुड प्रोग्राम्स जिसमें इंटर्नशिप इंक्लूड होती है, तो आपको वो प्रोग्राम्स चूज करने चाहिए और देखना चाहिए कि उनकी आगे यूटिलिटी क्या है. फिर एक और चीज़ है जो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट्स. सो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट्स हर प्रोग्राम के एंड पे नहीं मिलता. सो कनाडा के अंदर एक अच्छी चीज़ है कि वो जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आए होते हैं उनके उनको मजीद एक्सपीरियंस प्रोवाइड करने के लिए एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है, जिससे वो भी लर्न कर सके, कैनेडियन इकॉनमी बेनिफिट हो सके, कि कुछ प्रोग्राम्स के एंड पे आपको पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलता है जो 2 या 3 साल का होता है, डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ द प्रोग्राम. तो आपको ये देखना होगा कि वो आपको किन प्रोग्राम्स में मिल सकता है. सेकेंड चीज़ है एडमिशंस. सो अब ये देखना है आपको कि ये सारे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज प्रोविंशियली फंडेड और रेगुलेटेड होते हैं, तो कई दफ़ा जो कम्युनिटी कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, उनके पास स्पेस लिमिट्स होती है, क्योंकि उनको पर फंड पर स्टूडेंट जो है प्रोविंस एक फंड करेगा, जिससे वो अपने बाकी सारे जो उनके ओवरहेड्स होते हैं उनको पे आउट करते हैं. तो दे हैव लिमिटेशन इन नंबर ऑफ स्पेसिस जहाँ पे वो ले सकते हैं स्टूडेंट्स को, तो वो एक बैरियर होता है ताकि आपको प्रोग्राम्स के अंदर कैसे जाएं. फिर कम्युनिटी कॉलेजेस हैं और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, कुछ कम्युनिटी कॉलेजेस के बहुत अच्छे इंटरनेशनल लिंक्स हैं, हम कंट्रीज के नाम नहीं लेते लेकिन दे एग्जिस्ट, और वहाँ से उनकी स्टूडेंट्स की पाइपलाइन एग्जिस्ट करती है बिजनेस की टर्म में, जहाँ से स्टूडेंट्स आते हैं. तो वी हैव टू वर्क ऑन दैट कि किस तरह हम पाकिस्तान को उस लिस्ट के अंदर शामिल कर लें जहाँ वो उनकी पाइपलाइन हो, जहाँ से स्टूडेंट्स आ सकें. फिर प्राइवेट कैरियर कॉलेजेस में एडमिशन लेना रिलेटिवली आसान होता है, बट स्टिल लाइक आपको देखना पड़ता है कि आपको कौन से कॉलेज में जाना और किस तरह आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं. और अभी जैसे रेहान साहब ने जिक्र किया, यूनिवर्सिटी एलुमनस का भी काफ़ी रोल होता है कि पहले से जो लोग आए होते हैं वो किस तरह और अच्छे स्टूडेंट्स को अपने पुराने अदर पाकिस्तानी इंस्टीट्यूशन से लेकर आते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, तो दैट इज़ आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. लास्ट है कि हमारे पास स्टूडेंट परमिट. सो जब स्टूडेंट की स्टडीज अप्रूव हो जाती है, अब एडमिशन ले लेते हैं, तो आपको स्टूडेंट परमिट अप्लाई करना होता है. ये फेडरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आपको फेडरल और गवर्नमेंट के पास जाना पड़ता है. जो ऑर्गेनाइजेशन एजेंसीज हैं फेडरल गवर्नमेंट के अंडर होते हैं. अब इसमें यहाँ पे जो स्टूडेंट्स सबसे बड़ी मिस्टेक करते हैं, जो मैंने खुद भी देखी है, कि स्टूडेंट्स अपनी इंटेंट टू इमिग्रेट जो है वो बड़ी क्लियरली कहते हैं कि हमें वहाँ पे इमिग्रेट होना चाहिए. कैनेडियन इंस्टीट्यूशंस या कैनेडियन अदारे आपको इस वजह से कभी एडमिशन नहीं देंगे कि आप यहाँ पे इमिग्रेट होना चाहते हैं. इट शुड हैव अ वेरी गुड प्लान. आप अपनी सीवी में लिखें कि मैं ये चीज़ एजुकेशन हासिल करूँगा और उसके बाद मैं क्या करना चाहता हूँ. यू डोंट हैव टू से कि मैं इमिग्रेट होना चाहता हूँ. अगर आपको अच्छा लगे और आप रुकना चाहें, आप रुकें, लेकिन सबसे पहले आप ये देखें कि आप जो स्किल हासिल करेंगे उसके बाद आप पाकिस्तान जाके भी काम कर सकते हैं और बहुत सारे ममालिक में काम कर सकते हैं. सो यू हैव टू हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग प्लान अराउंड दैट. और वो आपकी एप्लीकेशन में झलकना चाहिए, नजर आना चाहिए कि यार ये बंदा जो है ये इतना काबिल है कि इसको अगर हम कनाडा वाले रखना चाहें तो हमें जरूरत है इस तरह की बंदों को रखने की. क्योंकि ये बंदा तो ये जब ये एजुकेशन हासिल कर लेगा और इसका जो प्रोफाइल है, इसके बाद तो दुनिया में कहीं पे भी जा सकता है. तो आपको अपने आप को इतना स्ट्रांग करना होगा फ्रॉम एप्लीकेशन परस्पेक्टिव. अगेन कुछ जगहों पर एडमिटिंग इंस्टीट्यूशन के बायसेस भी होते हैं. आपको ये भी देखना होता है कि अगर आप कई दफ़ा एक इंस्टीट्यूशन को के साथ अप्लाई कर रहे हैं और उस इंस्टीट्यूशन की रेपुटेशन अच्छी नहीं है, इट्स जस्ट अबाउट गेटिंग पीपल टू इमिग्रेट. सो यू हैव टू बी केयरफुल कि आप कौन से प्रोग्राम अप्लाई कर रहे हैं. इंस्टीट्यूशन की रेपुटेशन को आप फॉलो कर सकते हैं, गूगल के रिव्यूज एग्जिस्ट करते हैं, सो यू शुड डू दैट एज वेल. कई रिसेंट टाइम्स में देखा गया कि एक कंट्री से बहुत सारे स्टूडेंट्स आए, उनको एडमिशन तो मिल गए लेकिन इंस्टीट्यूशन ने उनकी बाद में कोई खास केयर नहीं की. तो यू शुड बी वेरी केयरफुल व्हेन यू सेलेक्टिंग फॉर दीज इंस्टीट्यूशन. आते हैं हम रिकमेंडेशंस के पास, क्योंकि ऑब्वियसली टाइम थोड़ा. तो
पाकिस्तानी कैनेडियंस क्या कर सकते हैं? अगेन बहुत सारा मसला है, लोग कहते हैं नंबर कम है. आई डू हैव द नंबर्स ऑन नेक्स्ट फ्यू स्लाइड्स, बट आई डोंट वांट टू प्रेजेंट. कंपैरिजन नहीं करना चाहते, लेकिन हम क्या कर सकते हैं? सबसे पहली बात है कि हम आमतौर पर फेडरल गवर्नमेंट से शुरू करते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट को करना चाहिए. एक्चुअली मेरी नज़र में प्रॉब्लम फेडरल गवर्नमेंट का नहीं है, प्रॉब्लम प्रोविंशियल गवर्नमेंट का. और हमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट पे फोकस करने की अशद जरूरत है. हमारी वहाँ पे थोड़ी बहुत रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन काफ़ी काम है, एंड वी हैव टू फोकस ऑन दैट. उसकी वजह यह है कि आपके जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो आपकी यूनिवर्सिटीज और प्राइवेट कैरियर कॉलेजेस और कम्युनिटी कॉलेजेस को रेगुलेट करते हैं एंड फंड करते हैं. उससे ये होता है कि जब ये कॉलेजेस होते हैं, अगर आपके पाकिस्तानी स्टूडेंट की एडमिशन की एप्लीकेशन आ रही है और अगर यूनिवर्सिटीज और कम्युनिटी कॉलेजेस उनको प्रॉपर तरीके से एड्रेस नहीं कर रहे या गाइड नहीं कर रहे, क्योंकि इनके पास डेफिनेटली फंड होते हैं इंटरनेशनल एरिया के अंदर प्रमोट करने के लिए, तो आपको उनको बताना होगा कि किस तरह वो इस सारी चीज़ को सपोर्ट कर सकते हैं. क्योंकि अगर आपके लिंकेजेस कॉलेजेस, जैसे ब्रॉक यूनिवर्सिटी का भी लिंक एग्जिस्ट करता है, और आई कैन टेल यू दैट इट टुक लॉट ऑफ ईयर्स, इवन प्रीवियस काउंसिल जनरल एंड करंट काउंसिल जनरल बोथ वर्क वेरी हार्ड टू गेट दैट डन, और अभी भी उसमें बैरियर्स हैं. तो ये जो लिंकेजेस हैं ये बहुत जरूरी हैं. ये यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी टू इंस्टीट्यूशन, यूनिवर्सिटी टू कमीशन एग्जिस्ट करने चाहिए, जिसकी वजह से आप स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं. यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो का अगर आप करेंगे तो आपको उसमें डेफिनेटली बेनिफिट होगा. सेकेंडली ऑब्वियसली फेडरल गवर्नमेंट, हम लोग MPs के पीछे लग जाते हैं कि भाई ये नहीं हो रहा, उनकी पोस्ट लगाते हैं. इट डज नॉट वर्क दैट वे. सो यू हैव टू बेसिकली वर्क इन कोलैबोरेशन, कि आप सिर्फ MPs को ना कहें कि जी आप ये हमारे स्टूडेंट्स का एडमिशन नहीं हो रहा. यू हैव टू टेल देम कि अच्छा जी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की अप्रूवल किस तरह हो रहे हैं, रिजेक्शन कैसे हो रही हैं, किस तरह हम बेहतर कर सकते हैं. क्योंकि जी बैरियर सिर्फ एक जगह पे एग्जिस्ट नहीं करता कि वीजा वो रिजेक्ट कर देते, ऑब्वियसली करते हैं, वी अंडरस्टैंड दैट. बट ओवरऑल आपको ये देखना होगा कि क्या हम एप्लीकेशन स्ट्रांग भेज रहे हैं, क्योंकि एक आध एप्लीकेशन के रिजेक्ट होने पर तो शायद वो एक्ट कर सके, लेकिन वी हैव टू वर्क एज अ होल, एज अ कम्युनिटी, कि किस तरह हम ये चीज़ें बेहतर कर सकते हैं, क्या हम बेहतर गाइडेंस क्रिएट कर सकते हैं जिसके थ्रू स्टूडेंट्स आ सकें. तो प्रोविंशियली और फेडरली आपको दोनों जगहों पे अपना इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करना होगा और उनको बताना होगा कि यार हमारी रिप्रेजेंटेशन जो है वो उसके अकॉर्डिंगली अगर हम स्टूडेंट्स को कुछ अपॉर्चुनिटीज दे सकें, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को यहाँ पे आना चाहते हैं, क्योंकि एक स्किल है जो कैनेडा में एग्जिस्ट करती है, इफ़ वी कैन कॉन्ट्रीब्यूट बैक, क्योंकि ज़ाहिर हम सारे टैक्स पेयर्स हैं, तो वी कैन डेफिनेटली इन्फ्लुएंस दैम. एंड लास्टली हमें अपने लोकल इंस्टीट्यूशंस, लोकल बॉडीज जो हैं उनसे भी बात करनी होगी कि किस तरह जो, क्योंकि सारी यूनिवर्सिटीज, कम्युनिटी कॉलेज और प्राइवेट कैरियर कॉलेजेस लोकली स्पॉन्सर्ड होते हैं, लोकली इनको फंडिंग्स मिलती हैं, तो उनसे बात कर सकते हैं कि किस तरह ये पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर सके, उनके लिए गाइडेंस क्रिएट कर सके इफ दे आर कमिंग, और किस तरह उनको फैसिलिटेट कर सके. क्योंकि ऑब्वियसली नॉलेज जो है वो समटाइम्स एग्जिस्ट करता है, समटाइम्स एग्जिस्ट नहीं करता. एलुमनस जो है वो उनका बड़ा रोल है लोगों को गाइड करने के मामले में कि किस तरह कनाडा में आपने अप्लाई करना है, किस क्या क्या चीज़ें आपकी सीवी में होनी चाहिए, कवर लेटर में होनी चाहिए. दैट दे ऑल्सो प्ले अ रोल. और एज अ कम्युनिटी वी ऑल्सो नीड टू टॉक एंड ब्रिंग टुगेदर. ऑब्वियसली हमारे अपने पाकिस्तानी कैनेडियंस के कॉलेजेस और स्कूल्स हैं, उनके लिंक्स हैं. यू कैन सी लॉट ऑफ पीपल दैट शोड अप इन द लास्ट इन दिस मीटिंग. सो वी हैव टू ब्रिंग टुगेदर, फॉर्म प्रॉपर कमिटीज जो कि ये सारी गाइडेंस प्रोवाइड कर सकें और इस तरह लोगों की हेल्प आउट कर सकें. You should not also forget the role of immigration consultants and other private parties jo ki sare process ko support kar rahi hain, and their role is very critical because us jagah ko gaps ko fill karte hain jo aam taur pe dusre institutions fill nahi kar sakte, because it's very checkbox system hota hai, wo apna kaam to pura kar lete, lekin sometimes we have to have these systems and people available. So I'll stop here and let other people communicate and discuss this matter further. Thank you very much, Dr. Bhatti. Before I go to the next speaker, I would just request on the panelists to, if they feel like they can engage with the people who are putting questions in chat box. And I would read a few questions, and you, if you have not already spoken, you can address some of those questions in your presentation as well. ये इंजीनियर सबा खान ने पाकिस्तान से लिखा है. आई हैव डन माई बैचलर्स इन इंजीनियरिंग फ्रॉम कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी एबटाबाद एंड करंटली वर्किंग एज कोऑर्डिनेटर इंजीनियरिंग एंड आईटी एट ब्रेन्स इंस्टीट्यूट पिशावर. एंड आई हैव अ क्वेरी. अंजुम वही साहब लिखते हैं कि आई एम 39 एंड वर्किंग इन सऊदी टेलीकॉम फॉर लास्ट 9 ईयर्स. आई वॉन्ट टू अप्लाई फॉर मास्टर्स प्रोग्राम इन डेटा analytics or cyber security program. Can you guys please help me out? ये हमें कहा गया है कि हमें ईमेल डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट में रखते हैं. श्योरली
asadullahmaimon01@yahoo.com को हम श्योरली उसमें शामिल कर लेंगे. Sir, please talk about people who want to pursue masters after a study gap of 9 to 10 years. What are the tips to apply through non-STS scheme for Pakistanis who are currently living and working in Middle East? And can we connect with someone who can guide us for PhD programs, please? Gathering information, connecting from grants seems clear from every university. However, we have to connect with professors for admissions and research. I'm sure there will be several applicants, hence asking if there are anyone who can help or connect or link us. There are so many other questions, and I would stop it here. Now I invite Dr. Rashid Ahmed. Dr. Rashid Ahmed has a PhD in biostatistics and master's degree in both education and economics. Dr. Ahmed has 2 management diplomas from Harvard University. He has extensive management and work experience spanning multiple higher education sectors, including universities, hospitals, cancer institutes, and government economic and planning divisions. Dr. Ahmed is a professor at the Max Reddy College of Medicine, University of Manitoba, and academic dean for the School of Public Health. In his previous job, Dr. Ahmed worked as the associate dean for research at the College of Nursing and Professional Disciplines at the University of North Dakota. Over to Dr. Ahmed. Thank you very much, Consul General. Thanks everyone who is participating, especially the people, those who are from Pakistan, those who are really interested. I am not going to take too much of your time. Just want to show you some slide if I quickly can do. So you can see that the student direct stream program started in Canada, including, I will go in Urdu. So 7 countries mein shamil hai, Pakistan, China, India, Morocco, Philippines, Senegal, and Vietnam. Isme jo sabse important message wo ye hai ki including certificate, training opportunity, college program, and university degree. So hamari jo focus hamesha se ye rahi hai ki we should only apply for the degree program. I think hame degree program, theek hai, it's good to have in the degree program, lekin iske alawa we should be looking for the certificate program, we should be looking for other colleges which has not been exhausted from Pakistani students. Other colleges, I mean by that, each province have their own designated college. There are some public, some are private. And there are many, many colleges, especially in Northern Ontario, they're talking, and also in Northern Manitoba, Northern areas, anywhere like a little bit far away from the main city. I think we should look into that, especially also if you see the map of the Canada. I'm just going to show you the map of the Canada just for a quick, give you this, the reason why and where you should be thinking about that. So can you see you can see the map of the Canada here. I believe everybody can see it. So everybody is focusing only this part, Ontario here, which is basically mostly the southwestern Ontario, where we have Toronto, Windsor, and Brock University. These all are part of southwestern Ontario. Lekin bahut sari university ye kehlati Atlantic province. Yahan New Brunswick, Nova Scotia, PEI, aur aapke Newfoundland and Labrador. To yahan pe bahut sari aisi university hai, but inme bahut sare aise colleges hain jo ke student ko अपॉर्चुनिटी वहां पे ज्यादा है. स्पेसिफिकली आई कैन से यू दैट इन अटलांटिक प्रोविंस इफ यू गेट इन इनटू एनी ऑफ दिस प्रोग्राम देयर आर मोर लाइक्लीहुड यू विल गेट आल्सो द इमिग्रेशन सपोर्ट आल्सो देयर बिकॉज दे हैव अ प्रोग्राम. आई नो दे हैव प्रोग्राम फॉर इंडियन स्टूडेंट बट आई डोंट नो वेदर दे हैव प्रोग्राम फॉर पाकिस्तानी स्टूडेंट और नॉट बट दिस इज द अपॉर्चुनिटी यू कैन हैव इट हियर इन दिस अटलांटिक प्रोविंस. Let's move into the Quebec. This is the another province. So everybody focus only on Montreal and Quebec City. So Montreal and Quebec City, there are other colleges here. There are other colleges here too. I think we need to think about all those colleges. Same in Ontario. Yahan pe Northern Ontario yahan pe maujood hai. Yahan pe bahut sare aise colleges, aise universities hain. Yahan pe Pakistani student ki demand ho sakti hai kyunki they are looking for a student, especially the graduate student. They are more focusing on that. Same thing in Manitoba. Again, Manitoba, they are more focused on Winnipeg, which is the only city in Manitoba, which is the biggest city. But there are a lot of opportunity in northern part of Manitoba too.
Same thing in Saskatchewan. There are only two cities people apply, Saskatoon and Regina. But there are other city also in Saskatchewan, yahan pe aap apply kar sakte hain. Same thing in Alberta. There are also opportunity in Northern British Columbia too. Aside from that, maine aajkal dekha ki there are lots of application coming in Yukon and Northwest Territory, especially from the Indian community, because these are the place people are applying because of the weather, because of many other reasons. I think the Pakistani student, if they focus on Yukon, there are few universities, not many, but there are some colleges there, they are accepting students. So I think we should focus on these two. So aside from that, I will show you the process of applying again quickly. I think I will focus more. I think everybody has talked about the designated learning institution, LIST Canada. So you can Google that, and then you can see all the university list here. If you go to that, you will see these kind of top-down menu. You can see what the designated learning institute are. And then you go to the next slide where you see the provinces, which province you want to apply. And any province you can pick, even the, you can see that Alberta, New Brunswick, and Yukon is also there. So you can pick any of the province. And then the next step, you can see what institute within that province is interest to you. So go to those institute and see what is attract you. What is the field you want to do? As I keep mentioning, don't always look for the degree program, look also for the certificate program. For the diploma holder also, if they have a diploma, they can look into further diploma degree from these colleges. Even some of the physician, they can come for a certificate course for some of the things they can do within the hospital. So apply to hospital. There are some hospital names are also there. So what are the step one? The step one is choose the province, type in the keyword such as name of the school if you know, otherwise you can top down. Find the designated learning institution number and write it under the section detail of intended study in Canada on your study permit application. The banks, I think everybody knows there are four banks, maybe more. Consul General can give you a much better picture for that. This is the old presentation. So there are four banks that deal with the bond which you need to submit with your application. So what are the required documents you need to have? Definitely you need to have acceptance letter from the post-secondary, which is DLI Institute. So the first thing is to apply to the DLI Institute and get the admission offer letter. Once you have that, then you need proof of tuition payment of your first year of study. You need GIC, which is $10,000. Everybody has some confusion what that $10,000 means. This is your money, you will have it. They will give it back to you over the period of 12 months. So it's not that you are sending it to the Canadian government. This is for you to have and utilize it when you are here. Complete medical exam from approved doctor. Police certificate, most recent secondary or post-secondary transcript if you're applying for undergraduate program. If you're applying for the graduate program, then you need to have the other degrees too. IELTS, and these are all the test names. Again, the question is the WES, I think it's an issue. I can understand that people are having difficulty, but if your institute can help you on that also, because they want to build that relationship with WES, I'm not expert on that, but I can tell you that if the institute is start working on that, you will get relief on that side. Other than that, I think I can only focus to all of you, think broadly, think about different provinces, connect with all of us. There are lots of professors, Pakistani professors, both in Canada and US. Those who are looking for a student, they can provide you. Google them, search them, and reach out to them. I will stop it here, unless if you have any questions. Thank you. Thank you, Dr. Rashid Ahmed. Now, I shall invite Mr. Sajjad Malik of SAM Law. He is a barrister and solicitor. He is MBA, LLB. He did his LLM from UCLA School of Law. He is a member of Law Society of Ontario, Canadian Bar Association, Secretary, Ontario Bar Association, Citizenship and Immigration Section. He has a long career of almost 25 years in public policy and private sector in both Pakistan and Canada. Over to Mr. Sajjad Malik.
Thank you very much, Mr. Bhutta. Thank you very much, all panelists, for a very useful presentation at everybody's level. And I have gathered a few points from your presentations as well, and I would like to share my thoughts on this. Mr. Bhutta has introduced me. I would like to tell my story as an immigrant as well, because I am the person who was a physician in Pakistan, switched to civil services there, served in civil service of Pakistan for a few years, and then decided to come to US for my studies. So I have kind of navigated that route that I studied in the US. I did my LLM from there, and then finally I decided to come to Canada, completed my bar at law, and then I am now settled in Ontario, in Toronto, and I'm practicing here. So I have the firsthand knowledge of how you feel when you are a student here and what kind of impediments do you face during your journey. And then from settling from the student life to settling in and becoming a Canadian citizen, what are different milestones which you have to achieve in there. Now, jab hum is sawale se dekhte hain ki koi bhi Pakistani, koi bhi Pakistani student Canada mein, US mein, UK mein education lene ke liye aata hai, to naturally education is one of the goals which the student has. Lekin unke back of the mind mein kisi na kisi jagah pe in market se benefit uthana, yahan pe work experience gain karna, yahan pe later kisi stage ke upar dual intent ke saath settle hona bhi hota hai zehen mein. Jab bhi koi students hamare paas advice ke liye aate hain, to we tell them that you don't have to look at this adventure only for getting into Canada and spending some time here. Ye ek long term investment hai jisme aap sirf na sirf physically education apni effort apni financial ability in sari cheezon ko barue kar late hue effort karte hain. To jab aap education program ko select kar rahe hain to us program ko aapne is hawale se select karna hai ki wo aapke career pathway mein aapke goal mein kis had tak jata hai. Don't select it for the purpose of just getting into Canada, getting an easier visa, because ye is tarah ki soch ke saath ya is tarah ki planning ke saath bahut sare visas refuse ho jate hain. Aur later stage pe aapne bhi discuss kiya ki SDS ke andar jahan pe kai elements bade clearly unhone bataye the ki itni financial ability yahan pe GIC honi chahiye, IELTS ka ye score hona chahiye, police clearances honi chahiye, iske bawajood hum dekh rahe hain ki about 14 countries hain is waqt jo SDS mein hain, Pakistan ka rate uske bawajood bada low hai. Aur wo in elements ko meet karne ke bawajood jab इमिग्रेशन के लॉ का वो सेक्शन आ जाता है जहाँ पे द ऑफिसर्स आर लुकिंग एट योर इंटेंशन वेदर यू पोजेस टेम्पररी इंटेंट और आपकी बाकी एबिलिटीज को बाकी एलिमेंट्स के आपके टाइज कितने स्ट्रांग हैं बैक होम उनको देख रहे होते हैं. तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप जब रीजंस देखेंगे उसमें एक मेजर क्लास यही होती है दैट आई एम नॉट कन्विंस दैट यू विल गो बैक एट द एंड ऑफ योर स्टडीज और योर टाइज बैक होम आर नॉट स्ट्रांग इनफ के आप पे हम ट्रस्ट करें और आपको वीजा दे दिया जाए. तो जब पहला स्टेप आप लेने जा रहे हैं अपनी एजुकेशन जिस डिग्री को आप लेने के लिए जा रहे हैं उसको आपने अपने लॉन्ग टर्म करियर पाथवे गोल के हवाले से सेलेक्ट करना है. आपका प्रायर एक्सपीरियंस क्या है वो आपको नेचुरल प्रोग्रेशन दे रही है डिग्री. अगर आपने पहले एक लेवल पे मास्टर्स या दो मास्टर्स कर लिए पाकिस्तान में थर्ड टाइम आप फिर मास्टर्स करेंगे बहुत अपहिल टास्क है टू कन्विंस समबडी एन इमिग्रेशन ऑफिसर के दो मास्टर्स के बाद थर्ड मास्टर्स आपको कैनेडा में क्या वैल्यू दे रहा है. उसके कंपेरिजन में अगर आप एक ही सब्जेक्ट में आपने बैचलर्स किया और उसके बाद नेचुरल प्रोग्रेशन जा रही है मास्टर्स की इवन अगर दो या चार साल का गैप भी है जिसमें आप पढ़ते रहें बट यू आर एबल टू कन्विंस द ऑफिसर व्हाई दिस कैनेडियन एजुकेशन इज इंटेग्रल इन योर करियर पाथवे और किस तरह से आपके पास्ट एक्सपीरियंस के को जो लीड कर रहा है इस डिग्री की तरफ. और ये डिग्री हासिल करके जब आप पाकिस्तान में वापस आएंगे तो आपको करियर में क्या अपलिफ्ट मिलेगी किस तरह से आप वापस आके अपनी कम्युनिटी को सर्व कर सकते या अपने करियर को फर्दर एक्सेल कर सकें. तो ये चीजें देखी जाती हैं. जहां तक डॉक्टर मोहम्मद अली साहब का था आइडिया और सजेशन कि नेक्सस डेवलप होना चाहिए अलायंसेस डेवलप होने चाहिए कैनेडियन यूनिवर्सिटीज के विद पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज जहां पे कुछ क्रेडिट्स वहां से करने की और ट्रांसफर करने की अपॉर्चुनिटी हो. आई टोटली एंडोर्स दैट आइडिया और ये यूके एंड यूएस की कई यूनिवर्सिटीज ऑलरेडी कर रही हैं. इंसियाड और इस तरह की यूनिवर्सिटीज ने भी दुबई कैंपसेज में सिंगापुर में ये अपने कैंपसेज किए हैं. अगर वो पाकिस्तान में भी एक तो बड़े सिटीज के अंदर हम किसी टॉप मोस्ट रेपुटेबल यूनिवर्सिटीज को ला सकें तो वो ना सिर्फ स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करेंगे
उनकी कॉस्ट भी कम हो सकती है, बिकॉज जो टॉप मोस्ट कैनेडियन लॉ स्कूल्स हैं, मेडिकल स्कूल्स, लॉ स्कूल्स, अदर प्रोफेशनल कॉलेजेस, बिजनेस स्कूल, कहीं पे भी ट्यूशन फी 40-50,000 डॉलर्स मेजर प्रोविंसेस के अंदर उसके लगभग है इन सारी जगहों पर। तो अगर आप 2 साल पाकिस्तान में कर लेते हैं तो बर्डन ऑन द स्टूडेंट भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। 2 साल उनके एडमिशन्स में ऑफिसर्स को इस चीज़ पे ट्रस्ट करना कि ये जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं, बहुत आसान हो जाएगा वीज़ा प्रोसेसिंग और इस हवाले से। अब तीन, जब भी आप स्टूडेंट, एक तो हमने प्लान डिस्कस कर लिया कि एजुकेशनल हवाले से अपना प्लान आपने बनाना है कि जब आप एजुकेशन की डिग्री सेलेक्ट कर रहे हैं किन कॉलेजेस में जाना है, फाइनेंशियल एबिलिटी क्या है, गवर्नमेंट पाकिस्तान की गवर्नमेंट के पास क्या कोई फंडिंग अवेलेबल है जो इनकी एजुकेशन को सब्सिडाइज कर सके, और कैनेडियन यूनिवर्सिटी में भी कुछ फंडिंग अवेलेबल है जो उनको करे। तो ये सारे फैक्टर्स, हैविंग पाकिस्तानी सोर्स ऑफ फंडिंग, हैविंग कैनेडियन सोर्स ऑफ फंडिंग, रिसर्च असिस्टेंटशिप, सम ग्रांट्स, बर्सरीज, ये सब कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं टूवर्ड्स एक्सेप्टेंस ऑफ अ सक्सेस ऑफ अ वीजा एप्लीकेशन। दूसरा प्लान प्रिपेयरिंग फॉर द लाइफ इन कैनेडा है। अब बहुत सारे लोग, स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं, जब मैं खुद आया था तो मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं था बाहर किसी मुल्क के अंदर जाके पढ़ने का, तो आप इनिशियल इम्पेडिमेंट्स फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर भी बहुत सारे आप फेस करते हैं। अगर स्टूडेंट्स को उस हवाले से भी प्रिपेयर किया जाए, कौंसलेट के कुछ गुड्स ऑफिसर्स को यूज़ करते हुए, सम पीपल हु आर ऑलरेडी इन कैनेडा, मेंटर मेंटी प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया जाए कि जिन आप कौंसलेट की वेबसाइट पे आएँ या उनके इनबॉक्स पे कुछ ईमेल भिजवाएं जिसमें आप चाहते हैं दैट यू आर यू विश टू गेट एजुकेशन इन अ सर्टन डिसिप्लिन, एंड देन दे कुड मैच them with the Pakistani community who's already in Canada, wo unko wahan se educational guidance se leke life in Canada and later on jo unke milestones hote hain usme bhi unko guide kiya ja sakta hai. Third, jo kuch countries bade organized tarike se apne students ko yahan pe bhijwa rahe hain aur unka support system bahut strong hai, na sirf colleges aur in linkages ke hawale se बल्कि कुछ जगहों पे तो बैंकिंग एंड फाइनेंस और उस तरह की भी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं कि उन कंट्रीज़ के अंदर कैनेडियन बैंक्स की कुछ सब्सिडीज़ या कुछ ब्रांचेज या कनेक्शंस एफिलिएशंस मौजूद हैं जो वहाँ पे उनको एजुकेशन की फंडिंग में भी हेल्प कर देते हैं। तो हमें भी, मेरे इल्म में नहीं है अभी तक कि कोई पाकिस्तानी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इस तरह की कोई फंडिंग प्रोवाइड कर, बैंकिंग इंस्टीट्यूशन फराहम कर रहा है फंडिंग, उसको हम देख सकते हैं। थर्ड, हमने पहले भी डिस्कस किया और डॉक्टर रेहान साहब ने भी और जुनेद भट्टी साहब ने भी इस पर थोड़ी रोशनी डाली है कि जो स्टूडेंट कनाडा में आ जाते हैं उनके उनको किस तरह के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी, कम्युनिटी कॉलेजेस, प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिसको वो टारगेट कर सकते हैं। हर स्टूडेंट को अपने प्लान के मुताबिक देखना है कि अगर उसको कम्युनिटी कॉलेज उनके बजट के अंदर, उनके करियर पाथवे के अंदर useful ho sakta hai, to then they should focus on that and we should provide them some kind of support to get enrolled in that college. Jahan tak reasons refusals ka taluk hai, federal government ke level pe to ministry hai jo isko dekhti hai, lekin most of the refusals ya applications jo process ho rahi hain pakistani students ke liye wo abu dhabi consulate mein ho rahi hain, और उसमें से कुछ बर्डन को शिफ्ट करने के लिए पोलैंड या कुछ और जगहों पे भी जा रहे हैं। तो ये रोल थोड़ा सा वहाँ पे प्ले किया जा सकता है। जनरली अगर हम प्राइम मिनिस्टर, मिनिस्टर के लेवल पे कुछ भी लॉबी कर लें तो दे कैन नॉट डिक्टेट अ वीज़ा ऑफिसर टू मेक सर्टन डिसीजंस इन अ सर्टन डायरेक्शन। आप जहाँ पे भी अप्रोच करेंगे दे विल से इट इज़ ऑन इंडिविजुअल, इट वेरीज फ्रॉम केस टू केस बेसिस एंड इट इज़ ऑन द इंडिविजुअल हु इज़ डिसाइडिंग के उसने किस तरह से देखना है। लेकिन फर्दर इंफॉर्मेशन हम एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एंड प्राइवेसी एक्ट के तहत हासिल कर सकते हैं फ्रॉम दोज कॉन्सुलेट्स कि पिछले कितने अरसे में कितने वीज़ा एप्लीकेशन प्रोसेस हुई, उनमें से कितनी में एक्सेप्टेंस हुई वीज़ाज की। पाकिस्तान का अनफॉर्चुनेटली रिफ्यूजल रेट हायर है और उसकी बेसिस पे हम मेन रीजंस ले सकते हैं फ्रॉम थ्रू द एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एंड प्राइवेसी रिक्वेस्ट, और उन मेन रीजंस पे कि क्या वो फाइनेंशियल एबिलिटी और सोर्सेस प्रूव ना करना था, क्या वो इनकोहेरेंट स्टडी प्लान्स थे जिसकी वजह से रिफ्यूजल्स हुई, क्या उन लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट्स नहीं थी और जब कोई एम्प्लॉयमेंट पाकिस्तान में नहीं है दैट टाइम यू वर थिंकिंग ऑफ गेटिंग अ कैनेडियन एजुकेशन, तो वो क्या फैक्टर्स हैं, उसके मुताबिक फिर वी कैन डेवलप सम काइंड ऑफ अ मेंटोरिंग और गाइडेंस प्लान
फॉर द पीपल जो वीडियोज की फॉर्म में कॉन्सुलेट की वेबसाइट पे अवेलेबल हो सकता है, स्टूडेंट्स को गाइड किया जा सकता है, वन टू वन बेसिस पे भी उसको ला सकते हैं. लास्टली आई वुड से व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ गेटिंग कैनेडियन एजुकेशन. कैनेडियन एजुकेशन एजुकेशन हाई लेवल ऑफ कैनेडियन एजुकेशनल एक्सपीरियंस क्वालिटी डिग्रीज experience of living in Canada, वो तो अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन Canada is a country which also gives you the opportunity to study part-time as well. So अगर आप किसी भी अच्छी university में admission ले लेते हैं तो up to 20 hours in a week you are allowed to work as well. So that could alleviate a little burden on of financial burden which a student may suffer. Second, जब आप ग्रेजुएट कर लेते हैं और किसी ग्रेजुएट डिग्री के साथ यहाँ से क्वालिफाई करते हैं तो यू आर गिवन एन अपॉर्चुनिटी टू वर्क फॉर अप टू 3 years ऑन एन ओपन वर्क परमिट, जो आपको अपॉर्चुनिटी देता है टू लिव इन कैनेडा, टू वर्क इन कैनेडा विद एनी एम्प्लॉयर. यू डोंट नीड अ स्पेसिफिक एम्प्लॉयर, यू कैन एक्युमुलेट कैनेडियन एक्सपीरियंस, यू कैन रिकवर सम ऑफ द मनी विच यू हैव इन्वेस्टेड इन योर एजुकेशन. योर इफ यू आर मैरिड एट दैट स्टेज और इफ यू हैव अ स्पाउस, योर स्पाउस कुड ऑल्सो बी is also able to work during that period. Your children could go, if you have younger children, they could go for free education in Canada as well. And then most of the times when you have secured 3 years of work experience in Canada, you may be entitled to some pathways or streams jin ke zariye aap integrate bhi ho sakte hain. You may become a permanent resident of Canada through one of the federal level programs like Canadian Express Entry, Canadian Experience Class, Federal Skilled Worker Class. Aur jis province mein aapne kaam kar liya hai, us province ke bhi kuch provincial nominee programs hain jiske zariye wo un logon ko favor karte hain, those who have studied in Canada, those who have worked in Canada, aur aapko usme bhi opportunity mil sakti hai. बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे हैं इस वक्त, कोई साउथ एशियन स्टूडेंट्स के मेजॉरिटी कॉलेजेस के अंदर जो पॉपुलेशन है वो साउथ एशियन स्टूडेंट्स की है. पाकिस्तान का नंबर बहुत कम है. परहैप्स एक तो जिस तरह से कॉलेजेस मार्केटिंग एक्टिविटीज इनकी बाकी कुछ कंट्रीज में है, पाकिस्तान में शायद उस तरह से नहीं है. पाकिस्तान ओवरऑल पॉपुलेशन के हवाले से भी कम है, लेकिन देयर इज समथिंग विच वी कैन explain to the students, to the potential students who are considering these pathways. So thank you very much. That's all. Or fir iske baad jab floor open hoga, if there are any questions we would like to answer in more specific questions. Thank you. Thank you very much Sajjad Malik. It's a very informative presentation aur aapne bahut concentrate ki information itne thode time mein. Ab hum रिक्वेस्ट करते हैं एमपी शफकत अली साहब को कि वो अपने ख्यालात से हमें मुस्तफीद करें. वी कैन इमेजिन दैट इट इज अ हाउस ऑफ कॉमन्स मीटिंग इज गोइंग ऑन देयर एंड ही इज स्पेयर्ड दिस टाइम. ही इज लिबरल रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम ब्रैम्पटन सेंटर. ही इज कमिटेड टू बीइंग अ प्रोमिनेंट वॉइस फॉर द कम्युनिटी इन द हाउस ऑफ कॉमन्स. ही इज पैशनेट कम्युनिटी लीडर हु फर्मली बिलीव्स इन एक्टिव पार्टिसिपेशन इन कलेक्टिव वेलफेयर एक्टिविटीज इन द डेमोक्रेटिक प्रोसेस. His dedication towards community service has been demonstrated throughout his 13 years of volunteering as a youth coordinator and youth mentor. His contributions include forming a youth sports club, organizing festivals, fundraisers for local hospitals, food banks, and various other community organizations. Now, as the Liberal representative for Brampton Centre, he is committed to bringing the same passion, dedication, and energy to Ottawa. Over to you, Shafkat Ali Saab. We are talking in both languages. चूंकि हमारे टारगेट ऑडियंस जो हैं वो पाकिस्तान के तालिबे इल्म और उनके वालदैन भी हैं. जी, थैंक यू सीजी साहब फॉर योर काइंड इंट्रोडक्शन एंड अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन हूएवर इज लिसनिंग और वाचिंग. एज यू नो माय नाम शफकत अली है. आई एम अ मेंबर पार्लियामेंट फ्रॉम ब्रैम्पटन. आई हैव बीन कम्युनिटी एडवोकेट right from the beginning. That's almost 2 decades. And student visas is one of the important issue I see that Pakistani community is facing. Canada has you know, a great opportunities. Yahan par aake sky's the limit hai, hum sab jante hain. It's up to you how much you want to put in. How much dedication you have, how much hard work you can do. Mera pichle koi 18 saal se raha silsila, aise log aaye hain, especially kuch doctors hain, jo medical doctors,
जिनको आई वॉज एबल टू परसू देम टू गो इन टू देयर फील्ड. क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि जो मैंने खुद भी फील किया शुरू में आके कि इनिशियली आपको जो जो सेल्फ स्टीम है वो थोड़ी सी हमारी ड्रॉप होती है, नेगेटिविटी होती है हमारे सराउंडिंग में. लोग आपको लिफ्ट अप नहीं करते जिसकी वजह से लोगों में कॉन्फिडेंस शैटर होता है. वो लोग जो वहां पर दे हैव बीन लाइक उन्होंने अचीवमेंट्स की होती हैं, यहाँ पर आके थोड़ा सा डाउन होता है. तो मेरा ये रहा है थ्रू आउट जो लोग वहां पर वहां से आए हैं उनको अपलिफ्ट किया जाए, उनको कॉन्फिडेंस दिया जाए ताकि वो अपने अपने फील्ड में प्रोग्रेस करें. और बहुत सारे मैं आई नो के 6-7 डॉक्टर्स हैं ऐसे जो आई रिमेम्बर एक डॉक्टर थी शी माइग्रेटेड फ्रॉम दुबई. So she was going to do a PhD. So I somehow had a discussion with her. Unke husband IT mein the and she was going to do a PhD. So maine kaha ki why don't you do your medical pursue? Apna doctor kyun nahi banti ho? So she said ki jisse bhi maine baat ki hai sab ne ye kaha ki it's very difficult. But I said it's not impossible. So we had a discussion. So she ended up pursuing that path. और उन्होंने एग्जाम पास किया. आई मीन ऑल्दो इट टुक 4-5 इयर्स लेकिन शी बिकेम डॉक्टर. तो इट्स अ कमिटमेंट. और जो पाकिस्तानी वीजा स्टूडेंट वीजा का करंट जो इशू है, जो हम कंपैरिजन भी करते हैं, हम नंबर्स को सिर्फ कंपेयर करते हैं, बाकी जो फैक्टर्स हैं जो मेरी नजर में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं उनको हम कंपेयर नहीं करते. पॉपुलेशन वर्सेस पॉपुलेशन और फिर मार्केटिंग एंड प्रमोशन पाकिस्तान एज पे कनेडियन स्टूडेंट्स को कितना वहां पर कनेडियन एजुकेशन को कितना प्रमोट किया जा रहा है वहां पर, ताकि वहां के जो बच्चे हैं उनको इंफॉर्मेशन हो. और फिर यहां पर कितने कॉलेजेस हमारे बने हुए हैं, कितने कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स हैं. अब बहुत सारे कॉलेजेस में देखता हूँ डिफरेंट कंट्रीज के, उनके यहाँ पर भी ब्रांचेस हैं, दूसरे कंट्रीज में भी ब्रांचेस हैं. और जब वो फॉर्म फिल करते हैं उनके रिक्रूटर हैं कि फॉर्म्स में उनको इश्यूज नहीं आते. तो ये बहुत सारी चीजें हैं जिनको हमें देखने की जरूरत है. मेरा ख्याल है कि यहाँ पर बहुत अपॉर्चुनिटीज है कैनेडा में. गवर्नमेंट ऑलवेज वेलकम करती है और उसमें अगर स्टूडेंट आते हैं तो आई मीन डाउन द रोड देयर आर चांसेस कि वो रेजिडेंट बन जाते हैं, सिटीजन बन जाते हैं. तो स्पेसिफिकली पाकिस्तानी वीजा के हवाले से मेरे ख्याल से कि हमें दोनों तरफ बहुत कुछ करने की जरूरत है. और जहां तक कनेडियन गवर्नमेंट का ताल्लुक है, दे आर इमिग्रेशन के हवाले से भी और स्टूडेंट्स के हवाले से भी दे आर वेलकमिंग. जो काफी नंबर्स, आई कैन नॉट डिस्क्लोज द नंबर्स, लेकिन इट्स बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है. तो ओवर टू यू सीजी साहब, इफ देयर इज एनी क्वेश्चन आई विल बी हैप्पी टू आंसर. थैंक यू वेरी मच. नाउ आई इनवाइट मिस्टर सलमान तारिक साहब. I am especially grateful to him that he adjusted a couple of requests. He was supposed to speak earlier. He has done his LLB from the University of London. He is RCIC, he is MD, Dovercourt Education Services. Over to Mr. Salman Tariq. Ji, Bismillah Rahman Rahim. Assalamu alaikum to all the panelists and Honorable Consul General. I must add your huge effort to do the advocacy for Pakistani students. So I think it will go a long way for increasing the number of Pakistani students to Canada. This is going to be an open-ended discussion, and there are many variables and factors which are involved, while we're discussing how to promote Canadian education amongst Pakistani students and how to increase the numbers. I have heard all the panelists, most of the panelists, and they have spoken their brownie points, and they're really good points, and I appreciate and thank to them
for their input. So basically, education is very important for Pakistan, as we all know. It is a tool of empowerment. And as the great Nelson Mandela also said, that power, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. So I think at this time and point, what Pakistan needs and what the youth of Pakistan needs is to have access to all the opportunities like Canadian education, which they can utilize to do good for Pakistan. Sorry, main back and forth English or Urdu mein baat karunga. So, yahan pe bahut sari cheeze involved hain micro level pe aur macro level pe. Micro level pe, jis tarah mere dost Dr. Rashid ne bahut acha explain kiya STS ko, to wo ek bahut achi cheez hai. Lekin kuch cheeze aur main add karna chahunga. तो मैं उनको थोड़ा पॉइंट पॉइंट के तौर पे प्रेजेंट करना चाहूंगा कि हमारे पास बेसिकली तीन अपॉर्चुनिटीज हैं. तीन अपॉर्चुनिटीज क्या हैं? उसमें नंबर वन है पब्लिक कॉलेजेस. सो अगर हम कंपैरिजन देखें, आई एम नॉट गोइंग टू नेम अदर कंट्रीज एज इंस्ट्रक्टेड बाय यू, लेकिन एक पॉइंट इन केस जो हमें एग्जाम्पल नजर आती है कि बहुत सारी कंट्रीज जिनके स्टूडेंट्स कनाडा में बहुत ज्यादा नंबर्स में हैं, वो एक्चुअली पब्लिक कॉलेजेस में जा रहे हैं. दे आर नॉट गोइंग टू यूनिवर्सिटीज. अब व्हाट हैपेंस विद यू नो स्टेट ऑफ माइंड फॉर अ लॉट ऑफ एप्लीकेंट्स इन पाकिस्तान इज कि दे थिंक ऑफ हायर एजुकेशन इज ऑल अबाउट कमिंग टू यूनिवर्सिटीज. अनफॉर्चुनेटली इट इज नॉट लाइक दैट इन कनाडा. जो ज्यादा हायर एजुकेशन है, एक्सेस है या अपॉर्चुनिटीज हैं, वो चाहे होम स्टूडेंट हो या इंटरनेशनल स्टूडेंट हो, स्टेटिस्टिकली प्रूव होता है कि वो कॉलेजेस में है. तो इस चीज को मद्देनजर रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल यू आर मेकिंग अ डिसीजन टू अप्लाई इन कनाडा. अब उसमें अगर आप फर्दर देखें, देर आर थ्री पॉइंट्स. जो पब्लिक कॉलेजेस हैं वहाँ क्विक प्रोसेसिंग होती है. जो यूनिवर्सिटीज में आपका प्रोसेसिंग टाइम लंबा हो जाता है और उससे फिर लोग जो है वो अपना उनका जो है वो इनकरेज नहीं होते एप्लीकेंट्स. तो इसलिए पब्लिक कॉलेजेस इज ऑल द गुड रीजन टू गो, क्योंकि वहाँ पे क्विक प्रोसेसिंग है. वहाँ पे फीस जो है वो दे आर मच लोअर कंपेयर टू यूनिवर्सिटी लेवल एजुकेशन. सो देर आर कॉलेजेस लाइक आई कैन टेल यू कॉलेज ऑफ नॉर्थ अटलांटिक विच इज इन न्यूफाउंडलैंड. The fees is only $7,000. So if you compare it with somewhere like University of Toronto, the fees are almost $50,000. They can afford. We have to be realistic. Affordability is a big challenge when it comes to Pakistani students. So isliye, through this forum, through this discussion, it is very important that the message should go out to all the listeners and Pakistani students in general that they should not defocus. The public colleges, they are very important. अब GTA region में आप देखें कि जितने colleges हैं, Seneca है, Sheridan है, Centennial है, उसके अलावा GTA की periphery में Conestoga College है, Durham College है, Niagara College है. यहाँ पे बहुत ज्यादा opportunity है. तीन तीन दफा उनका सालाना intake होता है. तो ये सारी चीजें are great advantage that our applicants, prospective applicants, should know about it. Ab uske ilawa main baat karunga regional and provincial programs. Aapne unka bhi zikr kiya, aapne bhi kiya, Hamid sahab ne aur Dr. Rashid ne bhi briefly unko touch kiya. To jo Atlantic provinces ka program hai, it is called AIPP, which is an Atlantic Immigration Pilot Program. Ab it has huge opportunities. And for all the good reasons, the Canadian immigration also would like to promote rural and far-flung areas because, they want to grow their economies there. They want to see, there is a declining population. Now, international students fill up that vacuum. So, usmein Atlantic jo provinces hain, jis tarah New Brunswick, PEI, Nova Scotia or Newfoundland, यहाँ पे opportunity बहुत ज्यादा है.
तो कॉलेज ऑफ नॉर्थ एटलांटिक है, कॉलेज ऑफ न्यू ब्रंसविक है, मेमोरियल यूनिवर्सिटी है, और ये जगह मैं बिल्कुल इनकरेज करूंगा एप्लीकेंट्स को इनको नज़रअंदाज ना करें. यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट किस्म के टेक्निकल प्रोग्राम्स और वो अ होल रेंज ऑफ ए टू जेड प्रोग्राम्स आर अवेलेबल. अब उसमें एक बात ये है कि आई थिंक वो बैरियर यूनिवर्सिटी के मेरा ख्याल डीन ने कहा था या किसी और ने कहा था, बड़ी अच्छी बात की थी कि यू नीड टू, आई थिंक वो मेरा ख्याल ब्रिटिश कोलंबिया वाले डॉक्टर साहब ने की थी कि यू नीड टू हैव द बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिसर्च. तो स्टूडेंट्स को भी गूगल करके अपने कोर्स को फर्दर उसके बारे में अंडरस्टैंडिंग लेना बहुत ज़रूरी है. उसके बाद देन देर आर अदर एवेन्यूज, आप कॉन्सलेट जो है इज़ वेरी हेल्पफुल, यू कैन ऑलवेज यू नो टॉक टू देम और गेट इन टच विद देम. एंड देन कैनेडियन इमिग्रेशन जो है वो इनक्रेज करती है जो एक रेगुलेटेड एडवाइस मैकेनिज्म है. वो रेगुलेटेड एडवाइस मैकेनिज्म जो है एक लॉयर्स देते हैं और एक दूसरा RCICs who are regulated Canadian immigration consultants. तो ये आप जरूर उनसे भी राबता करें ताकि वो आपकी एप्लीकेशन में आपको हेल्प कर सके. अच्छा, अब इसके बाद there are challenges and there are realistic challenges, so we cannot ignore them. Abhi I'll be very candid and you know open about it ki Pakistan is losing out in a big way. The Pakistani student approval rate is only 22.27%, and all these facts are based on the report of IRCC, which is the Immigration Department of Canada, to the Parliament of Canada. So unfortunately there is a bias, and there are all the things that we have talked about, and there are a few more that we can do to alleviate that bias. There is one more thing which I hear from a lot of people, is that Canada education is not being promoted. Dekhen, ab main aapko ek aur angle bhi is pe touch karna chahunga, aur wo mera khayal Mr. Adnan Mughal usse agree karenge. Wo ye hai ki there is a snowball effect. अगर आपके वीजा लगेंगे तो ऑटोमेटिकली स्टूडेंट्स आपकी जो एजुकेशन सिस्टम है या मुल्क है उसकी तरफ वो इंकरेज होंगे. अभी जो पाकिस्तानी स्टूडेंट है वो सोचते हैं कि यार कनाडा का वीजा जो है वो 2 out of 20% चांस है लगने का, जहाँ के ऑस्ट्रेलिया का वीजा जो है उसका चांसेस बहुत आए हैं. वो जो वीजा टर्न अराउंड टाइम है वो भी क्विक है, तो ऑब्वियसली they get more encouraged to apply to Australia or United Kingdom, but not to Canada. So we have to understand that this bias has to be removed on political front, on diplomatic front, on social front, on marketing front, so that the numbers can go up. So if the numbers go up, then we will see that we'll multiply automatically. Abhi agar 5,000 students aate hain, dekhein, another thing, we don't have to be complacent. We have to be very transparent, very open. And Pakistan is the 5th most populous nation. So Pakistan has a huge role to play in the international education world of Canada. There is a lot of opportunities. Pakistani youth are vibrant. Pakistani youth are capable. Pakistani youth are as intelligent as any other youth of neighboring countries. So ye ek aur bhi isme choti si cheez kehta jaun ki kai dafa hum ye sunte hain ki Pakistani students ke documents ka masla. No sir, absolutely not. Pakistani students are as good as any students from anywhere else. But you see is waqt bahut sari cheeze ho bhi rahi hain diplomatically. Jo hamara mission hai Canada mein, they are doing a fantastic job. You know, over the last 8-9 years I've been in Canada, I've never seen somebody so focused, somebody so pertinent as Mr. Hamid, you know, and the High Commissioner, who are focused and who understand that how they can use their good offices to increase the number. Because dekhe, abhi Pakistan, jo hamari remittance hai Canada se, is around, I think, $585 million, if I'm not wrong. तो इसको अगर हम अपने नंबर्स ऑफ स्टूडेंट ऊपर लेके जाएं तो इन नेक्स्ट 5 years वी कैन टेक द रेमिटेंस लेवल टू पाकिस्तान टू $5 billion. एंड जस्ट इमेजिन हाउ मच कैपेसिटी बिल्डिंग, हाउ मच
infrastructure building that would do, and how much good image and other opportunities would open up for Pakistan. So, ek do cheeze lastly aur bhi kehna chahunga. You know, there's a lot to say. वो मेरा ख्याल जो मलिक साहब हैं उन्होंने जिक्र किया कि हमारी जो वीज़ा प्रोसेसिंग है वो अबू धाबी में हो रही है, कुछ चीज़ें वो अब पोलैंड भी भिजवाई जा रही है. तो आई वुड लाइक टू से कि IRCC इज परसुइंग अ मॉडल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. दे आर यूजिंग AI इन डिसाइडिंग द एप्लीकेशंस. तो ये इट्स अ बिग टेक अवे. अगर अभी भी हमारी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का वीजा रिफ्यूजल रेट जो है वो इसी तरह रहना है, तो दैट इन इटसेल्फ इज एन एविडेंस कि द सिस्टम इज रिग्ड अगेंस्ट पाकिस्तान. तो उसके रीजंस हैं और वो रीजंस एक और पूरी वॉल्यूम ऑफ उसके ऊपर कहा जा सकता है. बट एनी हाउ वी हैव टू चेक बॉक्स डिप्लोमेटिकली, यस. पोलिटिकली we just heard Mr. Shafkat Ali, so I encourage him to take this out, take this issue up with the Immigration Committee, with the Immigration Minister, and in HOC, House of Commons, and I'm sure he will do it. Ek cheez aur yahan pe Dr. Junaid Bhatti ne bahut achhi unhone mention ki. I think me, Dr. Rashid, Abdul Hamid saab, we've been brain searching, brainstorming ke how to do it. वो चीज शायद मैंने भी पहले सोची नहीं थी, बट अ लॉट ऑफ लर्निंग फॉर मी टुडे फ्रॉम यू नो ऑल द रिस्पेक्टेड पैनलिस्ट. तो डॉक्टर जुनेद ने कहा कि ये जो एजुकेशन है बाज़ुकात हम इसको मिक्सअप करते हैं, इट्स नॉट अ फेडरल बट इट्स अ प्रोविंशियल मैटर. एब्सोल्युटली आई टोटली एग्री. सो व्हाट दैट मीन्स इज कि जो हमें यहाँ पे ऑन्टेरियो के अंदर जो गवर्नमेंट है और अपोजिशन है उनके साथ इंटरेक्शन करनी है ताकि वो इस चीज को भी इनकरेज करें अपने एजुकेशन सिस्टम में कि पाकिस्तान को इग्नोर ना किया जाए. और उनको भी हमने जब उनसे कॉन्वर्सेशन करनी है तो आपने ये देखना है कि व्हाट इज इन इट फॉर देम. सो आई विल टेल यू व्हाट इज इन इट फॉर देम. बेसिकली जो 80% ऑफ द पब्लिक कॉलेज फाइनेंसिंग राइट नाउ डिपेंड्स ऑन इंटरनेशनल एजुकेशन इन ऑन्टेरियो. And what is happening is there is a pipeline from one country that is feeding that financial support to the public colleges in Ontario. So it is not in the interest of Ontario that they should solely be relying on just one source of, you know, students coming to support the education system of Ontario. Pakistan is developing. Pakistan is shining. Pakistan has all the positivity, you know, under present government and good people like Mr. Hamid doing the things. And Pakistani students are very vibrant. They make a huge chunk of the population of Pakistan and they are very capable. I think we heard Dr. Muhammad Ali Said speaking about the brilliance of Pakistani students. And, you know, he had the experience of been to various UK universities, but he testified that Pakistani students' competence level is as good as any other students, which I highly appreciate. So, baat ye hai ki ye cheez ab realize karani hai Ontario government mein. I am using Ontario because Mr. Hamid is sitting here. I am myself here. I think many of you also belong from GTA area. So, we need to do interaction with our local MPPs. And luckily, we have one Canadian-Pakistani who is minister designate as well. So I think, again, I would encourage Mr. Hamid to speak to him. And Mr. Hamid is obviously very focused, but what he needs to bring on table is what is good for him. What is in the discussion for the minister, for the Conservative Party, for Doug Ford? So it's simple. If they keep relying on one source to keep sending students to the public colleges of Ontario, if something happens, if there is a diplomatic downfall or outpour, or if there is a COVID-related restriction, then what is going to happen? You will close and you are going to be range bound. So at that point, Pakistan can beautifully fill in the vacuum to send
a huge number of students in public colleges to avail the opportunities. Lastly, kya kehna chahunga, kafi cheezein likhi hui hai, but myths, colleges are not good. It's a myth. Please don't listen to that. Second myth, Pakistanis have fake documents. Absolute, cross. It's not, agar koi hai, to wo utna hi aate mein namak ke barabar hai jahan koi kisi aur mulk ka ho sakta hai. Isliye, that is not a fact. Please don't buy that. Third myth, unfortunately, some people would not like to hear it. That is, ke Pakistan has benefited from STS. No, it has not. There's a lot of work still needs to be done. And all the things that we have discussed, that should be the takeaways. And we should be working on all fronts to make it happen. Thank you very much. थैंक यू सलमान तारिक साहब. थोड़ा सा बहुत सारी चीजें हैं जिन पे बंदा बात कर सकता है जो आपने फरमाई, लेकिन उससे फिर टाइम बहुत बढ़ जाएगा. पहले भी हम एक्चुअली जो हमारे पास दो स्पीकर्स अभी हैं और हम 4 मिनट्स जो हैं अपने 90 मिनट्स से ऊपर जा चुके हैं. सो इमीडिएटली आई वुड इनवाइट मिस्टर अदनान मुगल टू एक्सप्रेस हिज व्यूज ऑन द प्रपोजल्स ऑफ ऑन द प्रोस्पेक्ट्स ऑफ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स एजुकेशन इन कनाडा. ही इज पाकिस्तान बेस्ड. अभी पाकिस्तान में रात के 10:34 हो रहे हैं और वो अभी तक हमारे साथ हैं. ये सीईओ ऑफ डीएम इंटरनेशनल. वी थैंक हिम फॉर बीइंग विद अस टिल सच अ लेट आवर इन पाकिस्तान. ओवर टू मिस्टर अदनान मुगल. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू वेरी मच ऑनरेबल मिस्टर हमीद सर. आर यू हियर मी? यस यस perfectly, your voice is clear. Okay, मैं आपको पाकिस्तान की बात करूंगा. पाकिस्तान को चाहिए क्या? पाकिस्तानी स्टूडेंट को चाहिए क्या कि वो उनकी वीजा सक्सेस रेशियो बढ़े? क्योंकि पाकिस्तान के पास सारा कुछ है, मार्केटिंग है, सब कुछ है, कंपनीज हैं, अच्छी कंपनीज हैं, सब कुछ है. लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि इनके पास गाइडनेस नहीं है. मतलब कोई इनके लिंक में कोई गवर्नमेंट नहीं है कि इनको प्रॉपर तरीके से गाइड करे. ये अपने तौर पे लगे हुए हैं. मसलन उनकी वेबसाइट पे देख के सारा कुछ चेक करके और देन वीजा अप्लाई कर दिया, लगा ना लगा, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ये किसी को कुछ पता नहीं है. मोस्टली कंपनीज ऐसे काम कर रही पाकिस्तान में. तो इन्हें प्रॉपर गाइडनेस की जरूरत है कि आप इन्हें प्रॉपर गवर्नमेंट लेवल पे कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो जो इन कंपनीज को लेके चले ताकि इनकी वीजा सक्सेस रेशियो थोड़ी हाई हो. तो सेकंड थिंग ये है कि जो स्टूडेंट की फर्स्ट ऑप्शन वो कनाडा है, वो कुछ और नहीं है. मसलन वो चाहते हैं कि हम कनाडा किसी भी तरह चले जाएं. मसलन उनके पास फाइनेंशियली स्ट्रांग है, सब कुछ है. और वो जो जब सक्सेस रेशियो को देखते हैं 2030 की, देन फिर वो सोचते हैं कि वो ऑस्ट्रेलिया जाएं, यूके जाएं या कोई और कंट्री चूज करें. लेकिन मेरे पास क्यूरीज आती हैं, मोर देन 1000 क्यूरीज आती हैं जो कनाडा में ही इंटरेस्टेड होती हैं. लेकिन बाद में जब वो अपने रिलेटिव से बात करते हैं या किसी और से बात करते हैं कनाडा के बारे में, सक्सेस रेशियो क्या चल रही है, तो देन फिर प्रॉब्लम आ रही है 2030 की. और जब फीस जाती है, रिफंड आता है, देन प्रॉब्लम होती है, फीस डिटेक्ट होती है, ये काफी चीजें आ रही हैं. तो देन जो स्टूडेंट उस तरफ जा रहा है जहाँ पे स्टूडेंट को लॉस कम हो. और जो है हमारी कंपनी जो प्रेफर करती है कि हम कनाडा में ही कनाडा को स्ट्रॉन्ग करें, कनाडा को लेके चलें, हर दुबई में भी और पाकिस्तान में भी. तो बाकी जो है कनाडा के लिहाज से इसका जो स्टडी प्लान है, जो काफी बातें हुई हैं यहाँ पे, तो मैं तो चाहता हूँ कि कनाडा को मैं लेके चलूँ. बस टाइम शॉर्ट था इसलिए मैंने ये थोड़ी सी इतनी 4-5 बातें की हैं जो थोड़ी कड़वी होंगी, लेकिन इनको लेके चलना चाहिए. थैंक यू वेरी मच अदनान मुगल साहब. आपने बड़ी प्रिसाइज बातें की और ये दुरुस्त बात है कि पाकिस्तान में ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस होनी चाहिए. और शायद हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है स्टूडेंट्स को गाइड करने का, वो ज्यादा प्रोफेशनल बुनियादों पे बिल्ड होना चाहिए वहां पे, ताकि हमारी एप्लीकेशन की क्वालिटी भी बढ़े. क्योंकि जब कई दफा हम ये इश्यूज कनाडा में रेज करते हैं
तो वो हम कैनेडियन अथॉरिटीज हमें ये भी पॉइंट आउट करती हैं, और आपको इनफैक्ट लेने का मकसद भी यही था। और भी बजाय इसके कि मैं और बातें करूं, हम अब अपनी आखिरी पैनलिस्ट डॉक्टर सारा आलम को रिक्वेस्ट करेंगे। बड़ा प्रिविलेज है डॉक्टर सारा आलम का हमारे साथ होना, क्योंकि वो एक एक्सपीरियंस्ड एजुकेशनिस्ट हैं। शी इज पब्लिक अफेयर्स प्रोफेशनल हैविंग ओवर 10 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन इंटरनेशनल एजुकेशन डेवलपमेंट, पब्लिक डिप्लोमेसी, पॉलिसी मेकिंग एंड ग्रांट्स प्लानिंग, मॉनिटरिंग, इम्प्लीमेंटेशन। Over 8 years of experience as a senior specialist in public affairs section at the U.S. mission in Pakistan. So she has a perspective from the other side as well. 2 years of teaching experience of graduate and undergraduate students at university level. More than 10 years of experience working in international education development sector worldwide. She is pursuing her second PhD in University of Toronto. She already holds a PhD degree in media and public policy from University of Karachi. Over to you, Dr. Sara. Thank you, Honorable Counsel General. First of all, I would congratulate you for a very informative and very useful session. I heard all the panelists and I thought that, you know, they've made a very, you know, useful contribution to this, you know, discussion which should be ongoing and should continue. You know, this should not be a one-off event, rather this series should continue. Being the last speaker, I would say that, you know, majority of the points get covered, you know, that you want to speak. And the thing is, like, you know, you don't get much to say as the last speaker, but I would say that, you know, gender equality and gender empowerment is something that we need to focus much on. And since education is the key to some of the problems that we are facing in the country, I also feel that, you know, there need to be more women participation across the country. Secondly, I would say that, you know, I would start off with some of the points that I noted from the presenters who've already presented. Dr. Muhammad Ali Said talked about university linkages, and I would say that I already have the experience of developing, you know, linkages between US universities. I know, I'm sorry, you said that, you know, we should not mention other countries, but again, these are some of the examples that we need to learn from. And so I worked on university linkages between US universities and, you know, Pakistani universities. So I have the experience and knowledge of developing the linkages and some of the obstacles that, you know, HEC raises in developing these partnerships. So we need to, you know, work together. From what I've gathered from this discussion, I think that we need to work in a two-pronged strategy. That is, hame दो तरीके के स्टूडेंट्स या दो कैटेगरीज के स्टूडेंट्स को जो है ना आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और उनके लिए हमें काम करना पड़ेगा. फर्स्ट इज द नीड बेस्ड स्टूडेंट्स हु आर लुकिंग फॉर फाइनेंशियल असिस्टेंस व्हाइल स्टडीइंग अब्रॉड, एंड द सेकंड इज, यू नो, सेल्फ फाइनेंस स्टूडेंट्स, यू नो, हु आर इन द पोजिशन टू अफोर्ड द स्टडीज अब्रॉड. सो मोस्ट ऑफ द पैनलिस्ट्स हु टॉक्ड अबाउट, यू नो, स्टूडेंट्स एंड हाउ टू अप्लाई, first of all, we need to, you know, categorize them. Being a student at U of T over here myself, what I've come across is that, yes, there are, you know, biases towards one particular country from South Asia. Majority of the opportunities lie there. But when I had discussions and when I advocated for Pakistan at her forums at U of T, you know, especially with directors from Monk and other, you know, institutes, they were like, the government and the private sector from that particular country takes interest in, you know, supporting their schools, which I find is lacking in Pakistan. You know, I'm sorry, I am being very blunt about it, but I think that the private sector as well as, you know, the public sector needs to work together, and there needs to be more public-private partnership programs that support study abroad opportunities for our students. Till that is not going to happen, we can continue with this discussion and it is going to go on and on, and we will not see the dire results that we want to see in the number of students that we want to see studying in Canada or any other country. So for that, I feel that, you know, we need to have a strategy where we attract, you know, donors
within Pakistan to see the need to invest, you know, in the students. First of all, when we talk about, you know, students coming to Canada, their main intention is like, you know, immigration. We need to discourage that. First of all, because there's a brain drain going on in Pakistan. If everybody is, you know, going to come and migrate to, you know, other countries, where is our, you know, future for Pakistan going to lie? Students are a great way of, you know, foreign remittance that, you know, go back to the home countries. We need to, you know, work on strategies to improve that. We need to create more opportunities to see for the students to benefit, to see the benefits, you know, within Pakistan. Because not everybody can migrate. Not everybody can, you know, like, you know, stay within the countries abroad. So we need to create those opportunities, and the Pakistani diaspora needs to, you know, serve as the bridge to, you know, develop those opportunities. I think Mr. Salman Tariq has raised very, you know, valid points. And if we all work together, I think we can, you know, support some of the students. That's all I'd like to say. Thank you. Thank you very much. We have a question. Can you make sure that recording of this webinar will be available for other students who are unable to attend today? Sure. हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पे कॉन्सुलेट के इंशाल्लाह अगले दो घंटे में इस सारे वेबिनार की रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी. और उससे पहला जो हमारा 23 नवंबर का वेबिनार था उसकी भी अभी तक अवेलेबल है. और उसमें हमने एक एडिशनल पैनलिस्ट लिए हुए थे जो एक बैंक के रिप्रेजेंटेटिव थे जो SDS में पैसे जमा करवाने होते हैं और उसका मैकेनिज्म क्या है उस पे उनकी एक पूरी प्रेजेंटेशन हमारे उस वेबिनार में भी मौजूद है. और ये जिस तरह डॉक्टर सारा आलम ने कहा और लोगों ने भी कहा कि ये वन ऑफ इवेंट नहीं होना चाहिए. हमारा इरादा ये है कि और भी इवेंट्स इसी तरह के करें. इंशाल्लाह दिसंबर में एक और इवेंट भी हम करेंगे जिसमें इसी तरह इसी मौजू को फोकस करेंगे. एट दिस मोमेंट बिकॉज वी आर ऑलरेडी लेट, I am thankful to all esteemed speakers for their valuable contribution and for apprising Pakistani community, Pakistani students, Pakistani parents of the huge benefits of the Canadian education system. It was certainly very fruitful and informative discussion. All the speakers in today's webinar shared insights into their relevant fields and the challenges which need to be overcome for enhancing the educational linkages between Pakistan and Canada. Thank you very much again, everyone. The office.